He has more than 23 years of experience in the teaching, research and administration. So I would like to invite an educationist, administrator and dynamic director of our USARC family, Dr. Professor Anita Rawat, ma'am. We welcome you, ma'am, here, and platform is your. आप ही के कारण ये सारा कुछ प्रोग्राम यहाँ पे आप ही की जो कंसीव किया आपने अपने मन मस्तिष्क से कि इस प्रकार की हम एक लेक्चर सीरीज यहाँ पे करें और अपने बच्चों को बताएं कि किस प्रकार से साइंस और फिजिक्स और अन्य विधाओं में करियर अपॉर्चुनिटी है उस पर हम चर्चा करें. तो मैं आपका धन्यवाद के साथ ही आपका बहुत बहुत हृदय से यहाँ पे स्वागत करता हूँ और आपको मंच पे आमंत्रित करता हूँ. प्रोफेसर राउत मैम, प्लीज. Thank you, Dr. Nautiyal ji. First of all, I, on the behalf of USARC family, extend my heartfelt greetings and welcome to our esteemed speaker, Jivitesh Rajput ji, and our inquisitive students from various institutions. And I also welcome the host of this program, the coordinator of this program, who has very laboriously and with a keen interest in proliferation of the science amongst our society, has coordinated and organized this wonderful Your mic is off much, right? I think it was off from the very beginning. No, it was around 2 or 3 seconds. Okay. Can I request something? Yeah, please. It's a humble request. Could you please speak in Hindi, because there's a many students who don't know how to, you know. Yeah, you are right. We will speak in Hindi. Hindi is still there, so they didn't understand how to, you know, how to interpret the thing. Okay. As it is mentioned in your this Pahari Bhula, we would be using the bilingual medium because the students which are associated with us, they are, most of them are from the scientific background, and we would definitely want them to upgrade their language as well, besides learning the new opportunities in the science. आप सभी जानते हैं कि जो उत्तराखंड साइंस एजुकेशन एंड रिसर्च सेंटर, it was established in 2005 and under the Ministry of Science and Information Technology with a strong mandate to strengthen the science education and research in the Uttarakhand state. So keeping the mandate, or I must say that in tune with our mandate, we are in the process of organizing different activities that how to strengthen and how to provide opportunities to the students, to the researchers and to the academicians to upgrade their scientific temperament, scientific knowledge and so on. Aur hamara ye hamesha se ek prayas rehta hai ki hum apne अकेडमिशियंस को, रिसर्चर्स को, स्टूडेंट्स को एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करें जहां पर हम उनकी समस्याओं का समाधान भी ढूंढें, उनको आपस में इंटरैक्ट करने का अवसर भी प्रदान करें, एंड ऑल्सो वी आर इन अ प्रोसेस ऑफ प्रोवाइडिंग देम ए प्लेटफॉर्म वेयर दे कैन रियली थिंक बियॉन्ड द करिकुलम, और हम उनको नर्चर भी करना चाहते हैं, सपोर्ट भी करना चाहते हैं, ताकि वो अपने साइंस के क्षेत्र में नई निरंतर टेक्नोलॉजी से अपने को अपग्रेड भी करें और अपने को स्ट्रेंथन भी करें.
We also provide a platform for innovations, for in-depth in-depth science activities, and also the free exchange of the ideas. Or I'm so pleased that under the coordinatorship of Dr. Nautiyal, who himself is a laborious scientist, always working and always thinking that how to strengthen the scientific temperament amongst our students. And it was his initiative that he somehow coordinated with Jivitesh Rajputji and requested him to spare his valuable time, since we know he has been associated with the different academic activities as well. So I'm sure jo aaj ka deliberations hongi on the career opportunities in science would certainly pave a way for the students. Papa, dikha do. Ek nayi disha ki taraf unko badhne ke liye prerit karega. And also they would think like how they can meet the challenges of the global technologies and how they can use the global resources available for the development in their respective field. And I think aaj ka jo ye lecture hoga isse bachchon mein ek नई दिशा उन्हें अवश्य अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड दिशा का ज्ञान तो होगा ही, उसके साथ उनकी जो इंक्यूजिटिवनेस है या उनके अंदर जो जिज्ञासा है उसको कुछ हद तक हम लोग उसको पूर्ण करने का प्रयास करेंगे, और बच्चों के अंदर स्वयं के अंदर किसी विषय को जानने की जो ललक होती है और उस ललक को पूरा करने के लिए क्या क्या फेजेस हैं, कैसे उन रिसोर्सेस तक, उन नॉलेज तक, टेक्नोलॉजीज तक कैसे पहुंचा जा सकता है, इसमें आई एम श्योर कि राजपूत जी विद सर्टनली फोकस ऑन दीज वेरी एस्पेक्ट्स. एंड विद ऑल दीज फ्यू वर्ड्स I congratulate our coordinator of this program. I welcome Rajput ji, and also I welcome our dear students who have shown their interest and to participate. And I'm sure they would certainly learn new things about the career opportunities in science in today's workshop. Once again, thank you very much. थैंक यू वेरी मच मैम फॉर योर एनकरेजमेंट. और आपका यही जो उत्साह है, जो ऊर्जा आप स्वयं में भी रखती हैं, और आप ही के द्वारा जो विभिन्न माध्यमों से सभी में ऊर्जा का संचार किया जाता है, जिसके कारण ये इस प्रकार के कार्यक्रम चल रहा है, इसका सारा श्रेय आप ही को जाता है, उसके लिए मैं पुनः आपको नमन और धन्यवाद करता हूँ. एंड आर पार्टिसिपेंट्स विल बी ब्लेस्ड टू हियर फ्रॉम प्रोफाइंड, हाईली क्वालिफाइड एंड टेक्निकली साउंड यंग स्पीकर फॉर टुडेज सेशन, Dr. Jivitesh Rajput, who is the PhD in physics from Gurukul Kangri Vishwavidyalaya Haridwar, and she has got CSIR NET GRF GATE fellowship, CSIR RA fellowship. आपके पास बहुत सारी एक लंबी फेहरिस्त है, एक बहुत अच्छी लिस्ट है कि आपने बहुत सारे एग्जाम क्वालिफाई किए हैं. इसी के कारण क्योंकि आप यंग भी हैं और विभिन्न विश्वविद्यालयों में आप रहे हैं, आप जो है यहाँ उत्तराखंड में भी एज ए असिस्टेंट प्रोफेसर आपने काम किया था, उसके बाद आज आप लखनऊ में बीबीए यूनिवर्सिटी में आप काम कर रहे हैं, और आपका रिसर्च फील्ड जो मटेरियल साइंस, नैनो मटेरियल, गैस सेंसर्स, ये सारी चीजें आप इन पे काम कर रहे हैं, और आपके मोर देन 22 रिसर्च पेपर इंटरनेशनल जर्नल में पब्लिश हो चुके हैं, और कई जो है आपने लगभग 6 से ऊपर अंतरराष्ट्रीय कॉन्फ्रेंसों में विभिन्न देशों में आपने जो है भारत का प्रतिनिधित्व किया है, और साथ ही एक एन एकेडमी करके जो आप
चैनल देखते होंगे आप, उसमें भी अपने विभिन्न आपके जो है कंटेंट उसमें है, तो हमें लगा कि इससे अच्छा क्योंकि आप ही के बीच के हैं, आप ही के हमारे जो यहाँ पे पार्टिसिपेंट हैं उन्हीं के बीच से आए हुए और उन्होंने एक अपना मुकाम हासिल किया है, तो हमें लगा कि आपसे अच्छा स्पीकर यहाँ पे नहीं मिल सकता है, इसीलिए हमको बहुत अच्छा लग रहा है कि हमारे बीच के हमारे पार्टिसिपेंट में से ही एक बड़ा भाई आज छोटे भाइयों को बताएंगे कि किस प्रकार से साइंस एंड खासतौर पे फिजिक्स की यदि मैं बात करूं उसमें क्या क्या करियर अपॉर्चुनिटी हो सकती है, किन किन फील्डों में वो जो है जा सकते हैं, और जैसे आपने चाहे जो है वो विभिन्न फेलोशिप आपने ली है, चाहे वो गेट क्वालिफाई किया, नेट क्वालिफाई किया या अन्य जो भी आप जो है विभिन्न स्तरों पर जा रहे हैं, तो किस प्रकार से वो काम किए जा सकते हैं, तो सारे हमारे स्टूडेंट यहाँ पे हैं, आप उनको विस्तार से बताएंगे तो हमें अच्छा लगेगा। पुनः मैं आपका यहाँ पे धन्यवाद और स्वागत करता हूँ कि आपने हमारा अनुरोध स्वीकार करते हुए इस मंच पे आप जो है ये वर्चुअल मंच है इस पे बहुत सारे बच्चों को आप लाभान्वित करने वाले हैं, तो आई वुड लाइक टू वेलकम डॉक्टर जीवतेश राजपूत जी, प्लीज दिस वर्चुअल प्लेटफॉर्म इज नाउ योर, आप आइए और अपनी बात यहाँ पे रखने का। थैंक यू सर, थैंक यू डायरेक्टर मैम, आपने मुझे मौका दिया यहाँ पर अपने जो भी एक्सपीरियंसेस है उनको शेयर करने का, और यू सर टीम का भी मुझे धन्यवाद करना है, और डियर स्टूडेंट्स, तो जब हम अपना करियर स्टार्ट करते हैं तो हमें बहुत सारी, आई थिंक मेरी आवाज सभी को आ रही होगी, आवाज भी आ रही है? यस सर, यस सर। प्रेजेंटेशन यदि अपने ओर से लगाना चाह रहे हैं आप तो अच्छा। यस सर, यस सर। राइट। आई थिंक मेरी प्रेजेंटेशन भी आपको दिख रही होगी स्क्रीन पे। दिख रही है, प्लीज। दिख रही है जी। प्लीज कंटिन्यू। तो आज कुछ सवाल हमारे बीच में हमेशा रहते हैं जब हम पढ़ाई कर रहे होते हैं, तो उन्हीं सवालों के मैं कुछ जवाब देने की कोशिश करूंगा। सवाल कुछ ऐसे होते हैं हमारे सबके बीच में कि जो कोर्स हम कर रहे हैं उसमें क्या क्या अपॉर्चुनिटी आ गए हैं, या फिर हमारे साथ के हमारे मित्र या हमारे और परिचित लोग कुछ दूसरे कोर्सेज को करने लगते हैं, तो हमारे मन में कभी कभी ऐसा जरूर आता है कि जो दूसरे कोर्सेज हैं उन कोर्सेज में अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है, हमारे कोर्स में अपॉर्चुनिटी कम है, या फिर किस तरीके से हम अपने करियर को डिजाइन कर सकते हैं। तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स मैंने खुद फेस की हैं और मुझे लगता है कि हर स्टूडेंट जो अपने करियर को लेकर के कॉन्शियस होता है वो जरूर इन सवालों के बीच में घिरा रहता है, और ये प्रॉब्लम तब ज्यादा बढ़ जाती है जब हमको पता नहीं होता है कि हम किस रास्ते से चल करके अपने जीवन में जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव है उन चीजों को पा सकते हैं। तो इन सब सवालों के जवाब मैं देने की कोशिश करूंगा। हो सकता है कि जो भी बातें मैं बताऊं उनमें से बहुत सारी बातें आपको पता हूं, क्योंकि अब इन्फॉर्मेशन का दौर है, ऑलमोस्ट सब चीजें आपको पता हो सकती हैं, तो जो आपको पता है वो भी अच्छी चीजें हैं, कुछ नया बताऊंगा तो वो भी आपके लिए अच्छा होगा, और जो कुछ भी है तो कुछ मैं आपसे सीखूंगा, कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो आज के जो भी हम सेशन में करने वाले हैं उनको मैंने कुछ इस तरीके से डिजाइन किया है। पहले हम करियर पाथ देखेंगे कि किस तरीके से हम अपने ग्रेजुएशन से पोस्ट ग्रेजुएशन और आगे का करियर डिजाइन करते हैं, फिर कुछ ट्रेडिशनल कोर्सेज होते हैं, कुछ प्रोफेशनल कोर्सेज होते हैं, उनमें क्या रिलेशन है या क्या उनका ऑब्जेक्टिव है उसको समझने की कोशिश करेंगे। बिकॉज मैं फिजिक्स का स्टूडेंट हूँ, फिजिक्स मैंने पढ़ा है, तो फिजिक्स की क्या इंपॉर्टेंस है और यहाँ पर फिजिक्स का क्या रोल है, हम फिजिक्स के करियर से कैसे देख सकते हैं उसको समझेंगे। फिजिक्स का दायरा कितना है, फिजिक्स की दुनिया जो है वो कितनी है, तो एडिफिस ऑफ फिजिक्स में हम समझेंगे। करियर ऑप्शन हम देखेंगे कि बीएससी के बाद क्या क्या करियर हो सकते हैं, एमएससी के बाद मीन्स ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद हम समझेंगे कि, क्योंकि अभी डायरेक्टर मैम ने कहा कि हम चाहते हैं कि रिसर्च की तरफ हम मोटिवेट हो सके, रिसर्च में क्या करियर है, तो रिसर्च की तरफ मैं आपको बताऊंगा कि आफ्टर एमएससी या फिर अगर आप रिसर्च में करियर बनाना चाहते हैं तो रिसर्च किन किन फील्ड्स में होती है, किस तरीके से रिसर्च काम करती है बेसिकली, और थियोरेटिकल एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, मेजर और करंट रिसर्च टॉपिक्स क्या हैं। इसके अलावा आपको मैं ये भी बताना चाहूँगा कि हमको बहुत सारा फ्री ई कंटेंट मिल सकता है, जो गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं उनको हम कैसे ले सकते हैं। एक हमेशा मैंने जो फील किया है वो फाइनेंशियल सपोर्ट और इन सब चीज़ों को देखते हैं, तो उनके लिए बहुत सारी गवर्नमेंट की फेलोशिप्स हैं जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स, पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को मिलती हैं, उनको आप कैसे ले सकते हैं, कौन कौन सी फेलोशिप्स हैं जो आप सबको मिल सकती हैं, और अवार्ड्स जो हमारे जो भी हमने काम किया है उसको रिवार्ड करने के लिए, तो बहुत सारे अवार्ड्स होते हैं, तो ये सारी चीजें मैं आज आपको बताने की कोशिश करूंगा।
तो कोशिश करूंगा कि आपको जरूर अच्छी अच्छी चीजें बता सकूं और आपके जो भी दुविधाएं हैं उनको थोड़ा सा कम कर सकूं। तो पहली चीज, अगर हम करियर पाथ की बात करें, तो अभी की जो बेसिक करियर है उसमें हम देखते हैं कि आफ्टर स्कूलिंग हमको एक ग्रेजुएशन करना होता है, देन पोस्ट ग्रेजुएशन करना होता है। लेकिन ये जरूरी नहीं कि यही पाथ आपको रखना होता है, आपके पास ऑप्शंस हैं। मैं यहाँ पर आपके आगे सारे ऑप्शंस डिस्कस करूंगा और जरूरी नहीं कि आप इसी ऑप्शन से चल करके सक्सेस लेंगे, आप यहाँ से लेकर के भी सक्सेस ले सकते हैं, जो भी पॉइंट आपको मिलेगा है। आप यहाँ से डायरेक्ट सक्सेस की तरफ जा सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन से डायरेक्ट सक्सेस की तरफ जा सकते हैं, या आप अपना करियर कैसे डिजाइन करते हैं। तो बेसिकली जब हम स्कूलिंग कंप्लीट करते हैं तो ग्रेजुएशन में हमारे पास दो बड़े मेजर ऑप्शंस होते हैं, या तो हम ट्रेडिशनल कोर्सेज की तरफ जाएं या फिर प्रोफेशनल कोर्सेज की तरफ जाएं। ट्रेडिशनल कोर्सेज की अगर हम बात करें तो ट्रेडिशनल में हम देखते हैं कि हम बीएससी कर सकते हैं, बीए कर सकते हैं, बीकॉम कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम ट्रेडिशनल कोर्स बोलते हैं इनको। और अगर हम प्रोफेशनल कोर्सेज की बात करते हैं तो प्रोफेशनल प्रोफेशनल कोर्सेज में हम देखते हैं कि इंजीनियरिंग और मेडिकल दो मेन स्ट्रीम आती हैं। इंजीनियरिंग में भी बहुत सारी चीजें आगे होती हैं, मेडिकल में भी बहुत सारी चीजें होती हैं, बीडीएस आप करते हैं, एमबीबीएस आप करते हैं, ऐसे ही इंजीनियरिंग में अलग अलग स्ट्रीम्स हैं। तो ये दो मेजर लाइन अभी हम ग्रेजुएशन में देखते हैं, ट्रेडिशनल और प्रोफेशनल कोर्सेज की। अगर जो ग्रेजुएशन आपका होता है वो बेसिकली आपको ओवरऑल नॉलेज देता है सब्जेक्ट की, लेकिन अगर आप एक्सपर्टाइज लेना चाहते हैं किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में तो आपको पोस्ट ग्रेजुएशन की तरफ जाना होता है। जैसे अगर आप बीएससी में आपने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़ लिया होता है और आप पर्टिकुलरली जिस भी सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट है उसमें आपको एक्सपर्टाइज चाहिए, तो आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं। यही सेम चीज प्रोफेशनल कोर्सेज में भी होती है। अगर आप एमबीबीएस करते हैं कॉमनली और आप किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, मीन्स आप आई के डॉक्टर बनना चाहते हैं या किसी और चीज के डॉक्टर बनना चाहते हैं, तो उसमें आपको एमडी एमएस करना होता है। सेम एज यही इंजीनियरिंग में भी एमटेक होता है। तो यहाँ पर एक चीज आपको मैं बताना चाहूंगा कि एमटेक आपको एक मौका देता है कि अगर आपको लग रहा है कि आप प्रोफेशनल कोर्स में आना चाहते हैं तो आफ्टर एमएससी भी आपके पास एमटेक में स्विच करने का एक ऑप्शन होता है। तो ये आपको सक्सेस का रास्ता दे सकते हैं। लेकिन अब आपके पास करियर के ऑप्शंस होते हैं आफ्टर ग्रेजुएशन, आप एक्सपर्टाइज नहीं करना चाहते, आपको जॉब करनी है, आपको तभी जॉब चाहिए, तो तब भी ऑप्शन होते हैं। तो दो मेजर स्ट्रीम है, अगर आप एक एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ जाना चाहते हैं और एक आप दूसरा टीचिंग की तरफ जाना चाहते हैं। तो अगर आप टीचिंग की तरफ जाना चाहते हैं तो आपको एक जो टीचिंग एजुकेशन होती है उसके लिए बेसिक ट्रेनिंग करनी होती है, जिसमें बीएड या बीटीसी का ऑप्शन आता है। लेकिन अगर आप डॉक्टरेट करना चाहते हैं, मींस आप रिसर्च में अपना इंटरेस्ट दिखाना चाहते हैं या फिर आप अपने आप को करियर हायर एजुकेशन में देखना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको डॉक्टरेट करनी होती है। तो जहां पोस्ट ग्रेजुएशन आपको पर्टिकुलर सब्जेक्ट का एक्सपर्टाइज देती है, डॉक्टरेट में आप पर्टिकुलरली किसी टॉपिक पे एक्सपर्टाइज लेते हैं। जैसे आप देखते हैं कि एमएससी में आप पढ़ते हैं तो आपके पास बहुत सारे पेपर्स होते हैं, तो आप पर्टिकुलरली किसी पेपर के किसी टॉपिक में एक्सपर्टाइज लेना चाहते हैं तो आप डॉक्टरेट की तरफ जाते हैं। डॉक्टरेट बेसिकली होती सब्जेक्ट में ही है कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या इंटरडिसिप्लिनरी बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं, लेकिन वहां पर आप जो पढ़ाई करते हैं या अपना काम करते हैं या सीखते हैं वो पर्टिकुलरली किसी टॉपिक को करते हैं। तो एक ये जनरल पाथ होता है करियर को लेकर के। इसमें अगर हम देखें कि जो बेसिक साइंसेस है या कहिए कि जो ट्रेडिशनल कोर्सेज हैं और जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, उन दोनों को जोड़ने का जो रास्ता काम करता है, मुझे जितना समझ में आता है, तो मैं देखता हूँ कि फिजिक्स या फिजिकल साइंसेस वो काम करती हैं जो दोनों को जोड़ती हैं। जैसे कि हम बात करें कि हम सोलर सेल की बात करते हैं, तो सोलर सेल से डिवाइसेस बनती हैं या फिर वो सारी एनर्जी को कन्वर्ट करता है, इलेक्ट्रिसिटी बनाता है, लेकिन उसकी जो सेमीकंडक्टर फिजिक्स है वो हम फिजिक्स में पढ़ते हैं, वो हम बेसिक साइंसेस में पढ़ते हैं। तो बेसिकली जो बेसिक साइंसेस का काम होता है वो करता है थ्योरी या पोस्टुलेट को डेवलप करना, और जो आपका ट्रेडिशनल कोर्सेज हैं वहां पर उनका यूज होता है, उनसे बनने वाली डिवाइस बनाई जाती है, मशीनरी बनाई जाती है या एप्लीकेशंस बनाई जाती है। जैसे कि बड़ा अच्छा एग्जांपल है कि हम रेडियो एक्टिविटी को पढ़ते हैं फिजिक्स में, लेकिन उसकी जो एप्लीकेशंस है वो मेडिकल में यूज होती है, चाहे वो एक्सरे की बात करते हैं या फिर एनएमआर की बात करते हैं। तो ये सारी टेक्नोलॉजी यूज होती है अप्लाइड साइंसेस में। इनको अगर मैं
देखता हूँ तो मैं देखता हूँ कि फिजिकल साइंसेस दोनों के बीच में ब्रिज का काम कर रहा होता है। वो फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट होता है जो आपकी बेसिक साइंसेस से जो ट्रेडिशनल कोर्सेज हैं उसकी तरफ लेके जाता है। फिजिक्स इतना इम्पोर्टेंस कैसे बन जाती है या कैसे होती है तो उसको अगर हम समझें तो फिजिक्स का सिलेबस अगर आप समझने की कोशिश करें और मैं उसको चार बड़ी स्ट्रीम में रखूं जिसमें थर्मल फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स और ऑप्टिक्स और मैकेनिक्स हो, आके तो बहुत सारे टॉपिक्स हैं आपने पढ़े हैं, तो आप देखते हैं कि हमारे जितना वर्ल्ड है उसमें इम्पोर्टेंट चीज है एनर्जी, है ना। और एनर्जी की टर्म्स को अगर हम देखें तो आपने देखा होगा कि स्टीम इंजन बना। कैसे बना? कि वहां पर कोयले से जो पानी था, कोयला था, उससे भाप बनाएगी और भाप से इंजन चला। तो मींस क्या हुआ कि जो फ्लेम है, जो फायर है, उससे एनर्जी ट्रांसफर हुई। तो वो एनर्जी किस फॉर्म में होती है? हाफ केटी की फॉर्म में, आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो एक एनर्जी की फॉर्म जो होती है वो हम थर्मल एनर्जी समझते हैं। दूसरी चीज अगर हम मैकेनिक्स में समझने की कोशिश करें तो हम देखते हैं कि कोई वॉल है और वो चल रही है, वो किसी चीज से टकराती है तो वहां पर भी एनर्जी ट्रांसफर होती है। जैसे आप कैरम खेलते हैं या और बिलियार्ड बॉल खेलते हैं, या इसका एक अच्छा एग्जाम्पल गन है। तो गन में क्या होता है कि वो जो बुलेट होती है वो एक पर्टिकुलर स्पीड से, हाई स्पीड से चल रही होती है, वो टकराती है तो हिट करती है, मींस एनर्जी ट्रांसफर करती है। तो दूसरा फॉर्म हम एनर्जी का मैकेनिक्स में देखते हैं, जहां हाफ एमवी स्क्वायर अगर काइनेटिक एनर्जी की बात कर रहे हैं या फिर पोटेंशियल एनर्जी की बात कर रहे हैं। तीसरी चीज अगर हम देखते हैं ऑप्टिक्स में, तो ऑप्टिक्स में जो सन से हमें लाइट मिल रही है उसकी एनर्जी को हम देख रहे हैं, जहां पर फोटोन की फॉर्म में, एच न्यू की फॉर्म में हम देख रहे हैं। इसी चीज को तीसरी जो फोर्थ एनर्जी अगर हम देखें तो पोटेंशियल डिफरेंस है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो ये बेसिकली फिजिक्स को मैं जितना मतलब समझता हूँ, देखता हूँ, जानता हूँ, तो मुझे लगता है कि जो एनर्जी की फॉर्म्स हैं, जो हमारे यूनिवर्स में एनर्जी है, उनको, उनकी स्टडी हम करना चाह रहे हैं, वो सब फिजिक्स में है। और उसी एनर्जी का यूटिलाइजेशन होता है डिफरेंट टाइप की मशीनरी बनाने में, डिफरेंट टाइप की एप्लीकेशंस में यूज करने के लिए, और हमारी डेली लाइफ को स्मूथली चलाने के लिए हमको एनर्जी चाहिए। तो उस एनर्जी की स्टडी हम फिजिक्स में कर रहे हैं, इसीलिए मुझे लगता है कि फिजिक्स की इम्पोर्टेंस थोड़ी सी बढ़ जाती है। अगर हम इसका दायरा समझने की कोशिश करें कि फिजिक्स है कितनी बड़ी, या फिजिक्स में स्टडी जो हम कर रहे हैं वो किन किन चीजों की बात कर रहे हैं, फिजिक्स में अगर हम देखते हैं तो दो मेजर चीजें होती हैं। एक अगर हम बात करें तो एक होती है फंडामेंटल क्वांटिटीज। आपको सबको पता होगा कि 7 फंडामेंटल क्वांटिटीज होती हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आपको 3 को डिस्कस करके बता रहा हूँ कि कहाँ से कहाँ तक हम समझ सकते हैं। और दूसरी चीज जो होती है वो होती है कॉन्स्टेंट। ठीक, यूनिट की भी अपनी एक इम्पोर्टेंस है, लेकिन यहाँ अगर हम दो चीजों को देखें तो एक फिजिकल कॉन्स्टेंट होते हैं, दूसरी फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं। उन फिजिकल क्वांटिटीज में एक मेजर क्वांटिटी है मास। अगर हम फिजिक्स को समझे तो हम देखते हैं कि हम इलेक्ट्रॉन का मास ऑब्वियसली केजी यूनिट में है, वो 10^-30 ऑर्डर का होता है, और यूनिवर्स का मास 55 ऑर्डर का होता है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि 86 × 0 कितना बड़ा हो सकता है। इतना बड़ा दायरा आपका मास का है जो आप फिजिक्स में स्टडी करते हैं। यहीं अगर हम लेंथ की बात करें तो न्यूक्लियस की जो लेंथ होती है या न्यूक्लियस की जो डिस्टेंस है वो फर्मी ऑर्डर की होती है, और वहीं पर यूनिवर्स की जो रेडियस है वो 28 ऑर्डर की है। तो यहां से आप देख रहे हैं कि मीटर में आप 10^43 ऑर्डर का आपके पास दायरा है। आप इनके बीच के आने वाली सब चीजों की स्टडी करते हैं, मैकेनिक समझते हैं, उनकी मोशन को समझते हैं, उनके बिहेवियर को समझते हैं, उनकी क्या क्या एप्लीकेशन हो सकती है उनको समझते हैं, या और उन्हीं को यूटिलाइजेशन करके आप सोसाइटी को दे सकते हैं। यहीं पर अगर हम टाइम स्केल की बात करें तो न्यूक्लियर फोर्स करेक्टरिस्टिक टाइम 20-23 ऑर्डर का होता है, और जबकि एज ऑफ यूनिवर्स तो बिलियंस ईयर में है, 27 पावर में। तो यहां से आप देखिए कि टाइम आपके पास कितना बड़ा टाइम है जिसको आप एनालाइज कर रहे हैं। यहीं पर फिजिकल कॉन्स्टेंट की अगर बात करें तो सबसे छोटा फिजिकल कॉन्स्टेंट प्लैंक कॉन्स्टेंट होता है, और अवोगाड्रो नंबर 23 ऑर्डर का प्लस में होता है। तो ये एडिफिस ऑफ फिजिक्स अगर हम देखें तो फिजिक्स इतना बड़ा दायरा है जितना आप सब पढ़ रहे हैं या आप सब पढ़ेंगे आने वाले टाइम में, और इन सब चीजों को आप यूटिलाइज करेंगे अपने करियर को डिजाइन करने के लिए। मैं बेसिकली फिजिक्स नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको बस बता रहा हूँ कि आप कितना कुछ जानेंगे जिसको आप आगे अपने करियर को में यूटिलाइज कर सकते हैं। अब अगर हम करियर ऑप्शन की बात करें, जब आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं तो आपके पास दो मेजर स्ट्रीम होती हैं, या तो आप
टीचिंग लाइन में जा सकते हैं या फिर आप एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स में जा सकते हैं। अगर आप टीचिंग लाइन में जाना होता है तो आपको एक एडिशनल कोर्स करना होता है जो मैं आपको बता ही चुका हूँ। अगर आप एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब में चाहते हैं तो आपको सर्विस कमीशन होते हैं, मैं आपको बताऊंगा क्या क्या ऑप्शन है, किस तरीके से आप उनको अप्रोच कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन होता है आप अपनी फर्दर स्टडी करना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि आप पर्टिकुलरली किसी सब्जेक्ट में एक्सपर्टाइज लेना चाहते हैं, वो कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है, यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैंने फिजिक्स लिया है। तो अगर आप एमएससी कर लेते हैं मींस मास्टर्स या पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेते हैं किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, तो आपके पास दो ऑप्शन खुल जाते हैं। एक तो ये होता है कि आप जो हायर एजुकेशन में टीचर्स होते हैं मींस बीएससी एमएससी ग्रेजुएशन कॉलेज के लिए जो टीचर्स होते हैं उनके लिए आप अप्रोच कर सकते हैं, उसके लिए आपको एक टेस्ट क्वालिफाई करना होता है नेट या सेट इस तरीके का। और दूसरा आप साइंटिस्ट की जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं जिसके लिए आपको गेट जेस्ट या बार्क इस तरीके के जो टेस्ट होते हैं वो क्वालिफाई करने होते हैं। लेकिन अगर आप अपना करियर बनाना चाहते हैं रिसर्च में और आप अपने आप को किसी पर्टिकुलर टॉपिक का एक्सपर्ट बनाना चाहते हैं, उस पर एक्सपर्टाइज लेना चाहते हैं, तो आपको डॉक्टरेट की तरफ जाना होता है। और आफ्टर डॉक्टरेट आपको यूनिवर्सिटी में टीचिंग लेवल मिलता है या फिर आप रिसर्च जॉब कर सकते हैं टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट की। अब इसको अगर मैं डिटेल में समझाने की कोशिश करूं कि आफ्टर बीएससी आपके पास क्या क्या ऑप्शन है, तो एक सबसे फेमस ऑप्शन जो सबसे पहले आपको मिलता है जो अच्छी रेपुटेड जॉब देता है उनमें से एक होता है एसएससी। एसएससी मींस स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन बेसिकली क्या है, ये सिलेक्शन करता है स्टाफ का डिफरेंट डिफरेंट नेशनल बॉडीज में। इसी तरीके से ये अगर नेशनल का है तो ऐसे ही स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड बहुत सारे स्टेट्स के भी होते हैं, आपको उत्तर प्रदेश का मिल सकता है, आपको उड़ीसा का, मध्य प्रदेश का, हरियाणा, उत्तरांचल, इस तरीके से उत्तराखंड, सभी का आपको अलग अलग बोर्ड्स होते हैं। कुछ स्टेट की अलग पॉलिसी हो सकती है, कुछ की अलग पॉलिसी हो सकती है। तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स होते हैं जिन एग्जाम्स को आप क्वालिफाई कर सकते हैं, उनकी में जो भी जॉब्स निकलेंगी वहां पर एक कॉमन टेस्ट होता है जिसको हम सीजीएल के फॉर्म में कहते हैं, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल टेस्ट, तो वो आप दे सकते हैं। उससे आपको बहुत सारी ग्रुप बी ग्रुप सी की जॉब्स मिलती हैं। एक कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल टेस्ट भी होता है तो उसमें थोड़ी लोअर क्लास की जॉब मिलती है। एमटीएस का भी एग्जाम होता है, स्टेनोग्राफर का भी होता है। मींस आप किसी भी एग्जाम को दे सकते हैं जिसकी वैकेंसी रेगुलरली निकलती रहती है और आप उसमें अप्लाई करते हैं, एग्जाम देते हैं और फिर आपको एक अच्छी रेपुटेड जॉब मिल जाती है। दूसरा ऑप्शन देखिए, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन केवल नेशनल का नहीं है, स्टेट का भी होता है, और नेशनल जो नेशनल एससीएससी है एसएससी है वो नेशनल बॉडीज के लिए रिक्रूट करता है और जो स्टेट के होते हैं वो स्टेट की बॉडी के लिए रिक्रूटमेंट करते हैं। और दूसरा एक और ऑप्शन होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। तो ये कमीशन आपको जो नेशनल जॉब्स हैं उनके लिए रिक्रूट करता है, उसमें से फेमस एक एग्जाम होता है सिविल सर्विस एग्जाम, तो उसमें आप जा सकते हैं। वो आपको अपना इंटरेस्ट डेवलप करना होता है कि आपको किस दर जाना है। इसके अलावा इसका एक एग्जाम असिस्टेंट कमांडेंट का होता है, उसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो उन सब एग्जाम्स की डिटेल आपको यूपीएससी से मिलती है, यूपीएससी आपको ऑफर करता है ये सब जॉब, वहां आप अप्लाई कर सकते हैं। बैंकिंग एक बड़ा सेक्टर है जहां आप बैंकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आईबीपीएस और इस तरीके के जो कमीशन हैं वो आपके एग्जाम कराते हैं। पोस्ट ऑफिस में आप अपना करियर बना सकते हैं, वहां पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होता है, अलग अलग बोर्ड हैं, सिलेक्शन कमीशन हैं, स्टेट कुछ ये क्योंकि नेशनल बॉडीज हैं तो नेशनल के हैं, कुछ प्राइवेट कुछ बैंक्स स्टेट के पॉइंट ऑफ व्यू से कराते हैं, कुछ नेशनल लेवल से कराते हैं। इसी तरीके से अगर आप स्कूल टीचर बनना चाहते हैं तो स्कूल मींस प्राइमरी लेवल पर या जूनियर लेवल पर, तो वहां पर आपके लिए ऑप्शन खुल जाता है। लेकिन उसमें मैं आपको बताया है कि आपको एक एडिशनल कोर्स करना होता है जिसमें आप बीटीसी या बीएड तरीके का कोर्स कर सकते हैं। इसके अलावा आप फोर्सेस में अपना करियर बना सकते हैं। फोर्सेस के लिए सीडीएस का एक एग्जाम होता है जो यूपीएससी के थ्रू ही होता है, और डिफरेंट क्योंकि पुलिस स्टेट में आती है तो स्टेट की पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो बोर्ड पुलिस कमीशन के बोर्ड होते हैं वो सिलेक्शन करते हैं, उसमें आप अपने आप को अप्लाई कर सकते हैं। यहीं आकर आप एमएससी के बाद अपना करियर सोचते हैं तो एमएससी के बाद आपको पहला ऑप्शन होता है कि अगर आप रिसर्च की तरफ जाना चाह रहे हैं तो आपको जूनियर रिसर्च फेलो जिसको हम जेआरएफ बोलते हैं उसमें आप अपने आप को एनरोल कर सकते हैं या उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं और उसी जेआरएफ के थ्रू आपको पीएचडी मिल जाती है। जेआरएफ आपको कैसे मिल सकता है, ठीक है,
जेआरएफ के लिए एक सबसे जो बेसिक तरीका होता है कि आप नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट दीजिए, जो साइंसेज में सीएसआईआर कराती है और वहां पर यूजीसी करा होता है जो नॉन साइंसेज स्टूडेंट है उनके लिए। तो वहां से आप जब नेट क्वालिफाई करते हैं तो वहां पर दो कैडर होते हैं, एक जो हायर रैंकर होते हैं उनको जेआरएफ मिलता है, तो वहां आपको एक फेलोशिप मिलती है अच्छी खासी। तो दूसरा, इसके अलावा कुछ क्या होता है, कुछ इंस्टीट्यूट्स होते हैं या रिसर्च लेबोरेटरीज होती हैं, वो डायरेक्ट जेआरएफ का रिक्रूटमेंट करती हैं, वो आपसे कोई एग्जाम नहीं लेती हैं, वो आपसे वैलिड गेट का स्कोर डिमांड करते हैं या जेस्ट का स्कोर डिमांड करते हैं। तो आप जेस्ट और गेट जैसे एग्जाम दे करके भी डायरेक्ट जेआरएफ में ले सकते हैं। तो ये जेआरएफ आपके इंस्टीट्यूट की वैकेंसी निकलती है, जैसे बार्क निकालता है, इसरो में निकलती है, या फिर जो सीएसआईआर की लेबोरेटरीज हैं उनमें निकलती है। और जो जेस्ट होता है वो ज्वाइंट एंट्रेंस स्क्रीनिंग टेस्ट, ये बेसिकली फिजिक्स वाले ही कैंडिडेट इसमें ज्यादा जाते हैं। तो कुछ अलग अलग रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, उनका कॉम्बिनेशन है, वो अपना रिक्रूटमेंट करते हैं जेआरएफ की पोस्ट पर, तो वहां आप जा सकते हैं और उसी जेआरएफ के थ्रू आपको पीएचडी भी मिल जाती है। दूसरा तरीका होता है, अगर आप आफ्टर एमएससी ही जॉब करना चाहते हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं कॉलेज में, तो आप नेट मतलब नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट या स्टेट लेवल के जो टेस्ट होते हैं, स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट, उनको क्वालिफाई करके डायरेक्ट जहां भी असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी निकलती है उसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप अपना करियर साइंटिस्ट की फॉर्म में बना सकते हैं, तो साइंटिस्ट जो होते हैं वो रिसर्च लेबोरेटरीज में होते हैं, या फिर यूपीएससी एक जियोफिजिसिस्ट का एग्जाम कराती है, उसमें भी आप आफ्टर एमएससी फिजिक्स अप्लाई कर सकते हैं। और ये रिसर्च लेबोरेटरी केवल एक नहीं है, बहुत सारी हैं, तो वहां पर डायरेक्ट साइंटिस्ट की पोस्ट निकलती है, तो वहां एमएससी मांगा जाता है, कहीं कहीं रिसर्च एक्सपीरियंस मांग लिया जाता है, तो वो अलग अलग पोजीशंस आपको मिलेंगी, लेकिन आफ्टर एमएससी आपको करना ही पड़ेगा अगर आपको ये जॉब चाहिए। इसके अलावा अगर आप 12th लेवल या इंटरमीडिएट लेवल की टीचिंग के लिए सोचते हैं तो वो भी एक ऑप्शन आपके आगे खुल जाता है। यहाँ पर कुछ स्टेट की अलग अलग पॉलिसी है, कुछ स्टेट में आपसे ट्रेनिंग जो एजुकेशन का ट्रेनिंग कोर्स है वो डिमांड करते हैं, कुछ नहीं करते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश में नहीं होता है, जबकि और स्टेट्स हैं वहां पर डिमांड होता है कि आपको बीएड करना होना चाहिए। इसके अलावा पब्लिक सेक्टर्स भी होते हैं, पब्लिक सेक्टर जैसे ओएनजीसी की आप बात कर लीजिए, तो ओएनजीसी भी फिजिक्स के कैंडिडेट का रिक्रूटमेंट करता है, वो आपसे वैलिड गेट का स्कोर डिमांड करता है। अगर आपके पास अच्छा गेट का स्कोर है तो वो आप को डायरेक्ट रिक्रूटमेंट करता है, इंटरव्यू कराता है। बार्क में आपके पास एक ऑप्शन होता है जहां आप साइंटिस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बेसिकली मुझे लगता है कि अगर आप एमएससी करते हैं तो आपको ये तीन एग्जाम जरूर देने चाहिए, नेट, गेट और जेस्ट, जो आपको हायर जो जॉब्स हैं उनके तरफ मोटिवेट करता है और उनके लिए एलिजिबिलिटी तैयार करता है। या फिर अगर आप पीएचडी कर लेते हैं तो, क्योंकि पीएचडी भी जस्ट एक कोर्स है ना, तो उसके बाद भी आपके पास क्या करियर के ऑप्शन है ये भी आपको जान लेने चाहिए। तो पीएचडी करने के बाद आपके पास पोस्ट डॉक्टरेट होता है, उसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट फेलोशिप्स मिलती हैं जो आप इंडिया में, फॉरेन में, कहीं पर भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो उसके लिए पीएचडी मैंडेटरी अभी थी, फिर हो जाएगी थोड़े टाइम में, थोड़ा पोस्टपोन्ड हो गया, तो वहां पर आपको अगर यूनिवर्सिटी में अपने लिए करियर बनाना है तो आपको पीएचडी मैंडेटरी है। इसके अलावा एक और ऑर्गेनाइजेशंस या एक और सेक्टर है जहां आप अपने लिए जॉब ढूंढ सकते हैं, वो होता है टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट। ये जरूरी नहीं कि गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, बहुत सारी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो भी टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के लिए पीएचडी स्कॉलर्स, पीएचडी कैंडिडेट्स को, या क्योंकि बेसिकली उनको चाहिए पर्टिकुलर टॉपिक का एक्सपर्ट, तो पर्टिकुलर टॉपिक के एक्सपर्ट के लिए आपको रिक्रूट करते हैं, तो वहां पर आप अपना करियर देख सकते हैं। तो ये एक बेसिकली मैंने कोशिश की आपको आफ्टर बीएससी एमएससी क्या क्या करियर हो सकता है। अगर आप रिसर्च में जाते हैं और रिसर्च में आप किस तरीके से करियर देखते हैं, मैंने फिजिक्स का रेफरेंस लेकर के बताया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि केवल फिजिक्स में ही ऐसा होगा। आप जनरली किसी भी फील्ड में रिसर्च करेंगे, किसी भी सब्जेक्ट में, तो बेसिक फॉर्म यही है। वो किस तरीके से हो सकती है कि रिसर्च को बेसिकली दो मेजर फील्ड में रखा जाता है, एक आपका थ्योरेटिकल
होता है, दूसरा एक्सपेरिमेंटल हो सकता है। इसी में थ्योरेटिकल में कंप्यूटेशनल भी आ जाता है और एक्सपेरिमेंटल में आपको फील्ड ऑब्जर्वेशन भी आ जाता है। अगर आप थ्योरेटिकल फिजिक्स में काम करते हैं या थ्योरेटिकल रिसर्च करते हैं तो आप क्या करते हैं, नई प्रॉब्लम को डिवेलप करते हैं। हो सकता है कि कोई या फिर कोई प्रॉब्लम होती है उसका सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश करते हैं। दूसरी चीज आप क्या करते हैं कि कुछ एक्सपेरिमेंट्स पहले से ही हो रखे हैं और उन एक्सपेरिमेंट्स को अवेलेबल थ्योरी वेरीफाई नहीं कर पा रही है, तो आप उन एक्सपेरिमेंट्स को वेरीफाई करते हैं। अगर आप एक्सपेरिमेंटल फील्ड में काम कर रहे होते हैं तो आप क्या करते हैं कि नई जो डिवाइसेस होती हैं उनको डिवेलप करते हैं, या फिर सेम एज अगर कोई नई प्रॉब्लम तैयार हो गई है उसको भी आप एक्सपेरिमेंट के थ्रू वेरीफाई करते हैं। तो बेसिकली दोनों एक साथ काम कर रहे होते हैं, लेकिन ये अपने आप में अलग फील्ड होता है, ये अपने आप में अलग फील्ड होता है। जो थ्योरेटिकल फिजिक्स में काम कर रहे होते हैं उनका इस तरीके का करियर होता है, और जो एक्सपेरिमेंटल में करते हैं वो इस तरीके के करियर में देखते हैं। आगे मैं अभी आपको बताता हूँ कि किस तरीके से रिसर्च बेसिकली काम करती है। तो फेमस एग्जांपल है एक, आपको फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट का सबको पता है, तो उसको अगर हम देखें कि मैं इस एग्जांपल से आपको बताने की कोशिश करूंगा कि एक्चुअल में जो सोसाइटी में रिसर्च डेवलपमेंट है वो किस तरीके से हेल्प करता है हम हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए, फिनोमिना को समझने के लिए। तो अगर आपको पता हो तो फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट पहले, हेलो सर आवाज आ रही है ना सर मेरी? जी सर आ रही है। ओके, तो एक्सपेरिमेंटली पहले ऑब्जर्व हुआ फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट और उसको वेरीफाई किया आइंस्टाइन ने। किस तरीके से किया ये भी मैं आपको अभी बताता हूँ। क्योंकि जब हर्ट्ज इस एक्सपेरिमेंट को कर रहे थे तो उन्होंने नोटिस किया कि जो मेटल्स की बॉल होती हैं उन मेटल्स बॉल पर अगर लाइट आ रही है तो वो एक स्पार्क दे रहे हैं, है ना, और स्पार्क देते हुए वो स्पार्क इतना है कि कोई करंट प्रोड्यूस हो रहा है, लेकिन उस समय की जो अवेलेबल थ्योरी है लाइट को लेकर के वो इसको वेरीफाई नहीं करेंगी। उन्होंने और इस एक्सपेरिमेंट को जब दोहराया तो उन्होंने ऑब्जर्व किया कि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो एमिट हो रहे हैं, फ्रिक्वेंसी होनी चाहिए सफिशियंटली हाई। इसके अलावा उन्होंने देखा कि जो ये करंट है फोटो इलेक्ट्रॉन जो एमिट हो रहे हैं उनको उनकी जो एमिट होने का नंबर है या उनकी संख्या है उसको हम करंट में कंसिडर करें तो वो किस पे डिपेंड कर रहा है, वो इंटेंसिटी पे डिपेंड कर रहा है। स्टॉपिंग पोटेंशियल की बात उन्होंने कही कि मैक्सिमम फोटो इलेक्ट्रॉन एनर्जी डिपेंड्स ऑन द फ्रिक्वेंसी ऑफ द लाइट। तो ये जो तीन ऑब्जर्वेशन उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट से की, तो जो अवेलेबल थ्योरी थी लाइट को लेकर के, जो उसमें हम वेव थ्योरी की बात करते हैं, तो वो इसको वेरीफाई नहीं कर पा रही थी। क्योंकि लाइट थ्योरी क्या करती है, लाइट आएगी तो वो पर्टिकुलरली स्टिक नहीं करेगी, वो तो उसका जो वेव फ्रंट है वो फैल जाएगा, वो एनर्जी को इस तरीके से एमिट ही नहीं करेगा। तो ये पहला एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन था। तो मींस अगर हम इसको समझे तो हर्ट्ज है एक एक्सपेरिमेंटलिस्ट जिन्होंने एक नई प्रॉब्लम को जन्म दिया, या फिर ये कहिए कि जो अवेलेबल थ्योरी थी उनको गलत बताया कि ये थ्योरी नहीं है। फिर क्या करते हैं, फिर आइंस्टाइन आते हैं। आइंस्टाइन इस एक्सपेरिमेंट को वेरीफाई करने की कोशिश, इस एक्सपेरिमेंट को एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, तो वो क्या करते हैं, नई थ्योरी देते हैं। वो ये कहते हैं कि जो लाइट हम मान के चल रहे हैं वेव फ्रंट है, वेव है, इस तरीके से नहीं चल रही है, जबकि क्या है छोटे छोटे पैकेट्स में चल रही है और वो पैकेट इलेक्ट्रॉन को हिट कर रहे हैं, जिन पैकेट को उन्होंने फोटोन का नाम दिया। और उन्होंने फिर बताया कि EM वेव थ्योरी इज कंसर्न इन द फोटोन एंड नॉट स्प्रेड आउट। ऐसा नहीं हो सकता, ऑल फोटोन ऑफ द फ्रीक्वेंसी ऑफ द सेम एनर्जी एंड द हायर द फ्रीक्वेंसी द ग्रेटर द फोटोन एनर्जी। तो बेसिकली मैं यहां से आप समझ पा रहे होंगे कि किस तरीके से रिसर्च काम करते हैं। ये एक छोटा सा मैंने एग्जांपल लिया बिकॉज मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट आप बीएससी में इसको पढ़ लेते हैं, सबको पता होता है। ऐसे ही बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स और थ्योरी हैं जो डेवलप हो रही हैं। आगे हम अगर समझें कि थ्योरेटिकल फिजिक्स में किस तरीके का करियर आपका होता है या किस तरीके से आप उसमें रिसर्च देखते हैं, तो बेसिकली जो थ्योरेटिकल रिसर्च कर रहे होते हैं उनका दो मेजर काम हो सकते हैं। पहला काम हो सकता है वो कुछ आइडिया कॉन्सेप्ट वो उस चीज को डेवलप करें, या फिर दूसरा उनका काम होता है कि वो सिमुलेशन करें, कंप्यूटेशनल कोई मॉडल बनाए, मैथमेटिकल मॉडल, और उसको जो सिस्टम इवेंट्स हो रहे हैं उनको वेरीफाई करने का काम करें। तो जो एब्स्ट्रैक्शन और कॉन्सेप्चुअल फील्ड में काम कर रहे होते हैं उनका काम होता है न्यू फिनोमिना, कोई नया फिनोमिना बनाना, नया प्रिंसिपल बनाना, कोई पोस्टुलेट देना, इन सब चीजों का। और जो सिमुलेशन और कॉन्सेप्चुअल कंप्यूटेशनल फिजिक्स में काम कर रहे होते हैं वो लोग क्या करते हैं, कुछ एक्सपेरिमेंट को वेरीफाई करते हैं या फिर
मैथमेटिकल मॉडल बनाते हैं, मतलब आइडियल मॉडल ना हो करके वो, सॉरी, एक रियल प्रॉब्लम ना हो करके वो एक अजम्पशन करते हैं, मैथमेटिकल मॉडल बनाते हैं, इस तरीके की कंडीशंस बनाते हैं और उनसे समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। इसमें अगर आप देखें तो फेमस थ्योरेटिकल फिजिसिस्ट के नाम में आप लैग्रेंजे का नाम सुन सकते हैं, यूलर का नाम आपने सबने सुना है, हैमिल्टन का नाम सुना है, आइंस्टाइन का सुना है, मैक्सवेल का नाम सुना है, फीमेन का नाम सुना है, और भारतीय जो थे एस चंद्रशेखर, उनका नाम आपने सुना होगा। तो इसमें अगर हम देखते हैं थ्योरी किस तरीके की डेवलप हुई है, एनालॉग मॉडल ऑफ ग्रेविटी, बिग बैंग, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, मास, मोमेंटम, स्टेटिस्टिकल फिजिक्स, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, थर्मोडायनेमिक्स के बहुत सारे जितने भी कॉन्सेप्ट हैं, और वेव पार्टिकल ड्यूलिटी, ये सब पार्ट थ्योरेटिकल फिजिसिस्ट ने किया है। तो मींस कहने का मेरे आपको ये बताने का है कि ऐसा नहीं है कि किसी एक फील्ड में ही स्कोप है, हर फील्ड में अपने आप में बहुत सारे स्कोप्स हैं। अगर हम इसी को एक्सपेरिमेंटल फिजिक्स के नजरिए से कोशिश करें तो एक्सपेरिमेंटल फील्ड में जो काम कर रहे होते हैं उनको दो मेजर कैटेगरी में हम रखते हैं। एक लोग क्या करते हैं, अपनी सैंपलिंग करने के लिए फील्ड में जाते हैं, है ना, उनकी जो सैंपलिंग होती है वो फील्ड में होती है, वो रियल जो भी नेचर की चीजें हैं उनसे अपने सैंपल कलेक्ट करते हैं। दूसरे एक होते हैं जो लेबोरेटरी में काम कर रहे होते हैं, जो अपने सैंपल को सिंथेसिस करते हैं, सैंपल को बनाते हैं और उससे रिसर्च करते हैं। तो जो फील्ड वाले होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट सर्वे करते हैं और अपने इंस्ट्रूमेंट को डिफरेंट डिफरेंट एरिया में, लोकेशन में फिट करते हैं और उनसे डेटा को ऑब्जर्व करते हैं। और इनमें मोस्टली लोग प्रेडिक्शन करते हैं, जो एनवायरनमेंट स्टडी कर रहे होते हैं, एनवायरमेंटलिस्ट होते हैं, वो सब लोग फील्ड सैंपलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से जाते हैं। और जो लेबोरेटरी में काम कर रहे होते हैं वो टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट करते हैं, या फिर कहिए कि बहुत सारी जो थ्योरी हैं उनको वेरीफाई करते हैं अपने एक्सपेरिमेंट के थ्रू। अगर हम फेमस एक्सपेरिमेंटलिस्ट की बात करें तो फेमस गैलीलियो हैं, आइजन हैं, केपलर हैं, पास्कल हैं, न्यूटन हैं, फ्रैंकलिन हैं, रॉबिन्सन हैं, तो ये सब लोग हैं जिन्होंने एक्सपेरिमेंटल, इसके अलावा ये पूरी लाइन है, मैंने तो कुछ लोगों के नाम लिखे हैं जिनको हम सब जानते हैं। अगर हम देखें कि फेमस एक्सपेरिमेंट की क्या हुआ, जैसे हम स्टेन गार्लिक एक्सपेरिमेंट देखते हैं तो इन्होंने इलेक्ट्रॉन स्पिन को बताया, डेविसन जर्मन ने इलेक्ट्रॉन स्पिन को बताया, स्टेन गार्लिक ने पार्टिकल नेचर को बताया, या मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ ना, तो कार्डिविस एक्सपेरिमेंट है, माइकलसन मोरले एक्सपेरिमेंट है, ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट है। तो इन लोगों ने कुछ थ्योरी को डिवेलप किया, जो पुरानी थ्योरी थी उनको वेरीफाई किया या फिर नई थ्योरी को डिवेलप किया। तो इस तरीके से आपकी रिसर्च में काम हो रहा होता है। अगर आप जानने की कोशिश करें कि क्या क्या फील्ड्स होते हैं, मेजर रिसर्च फील्ड है, तो फिजिक्स को अगर मैं, क्योंकि फिजिक्स मैं आपको बता रहा हूँ, तो फिजिक्स में दो मेन आपकी स्ट्रीम होती है, बेसिक फिजिक्स और अप्लाइड फिजिक्स। अभी मैंने आपको बताया था कि दो चीजें, एक एक्सपेरिमेंटल और एक थ्योरेटिकल, तो वो दोनों में है, बेसिक फिजिक्स में भी एक्सपेरिमेंटल और थ्योरेटिकल है, अप्लाइड फिजिक्स में भी थ्योरेटिकल और एक्सपेरिमेंटल है। लेकिन मेजर स्ट्रीम में अगर हम देखें या फील्ड में देखें तो बेसिक फिजिक्स में न्यूक्लियर एंड पार्टिकल फिजिक्स होती है, जिसमें लोग काम करते हैं और पार्टिकल का नेचर समझने की कोशिश करते हैं, नए नए पार्टिकल्स जो होते हैं उनकी प्रॉपर्टीज समझते हैं, स्ट्रिंग थ्योरी है, क्वांटम ग्रेविटी है, एटॉमिक में काम करते हैं, मॉलिक्यूलर फिजिक्स में काम करते हैं, ऑप्टिकल फिजिक्स में ऑप्टिकल फिनोमिना को समझते हैं, कंडेंस मैटर फिजिक्स अपने आप में एक बड़ा फील्ड है, एस्ट्रो फिजिक्स में बहुत सारे लोग काम करते हैं, एस्ट्रोनॉमी को समझते हैं, स्पेस साइंसेस को समझते हैं। यहीं पर एक होता है अप्लाइड फिजिक्स। अप्लाइड फिजिक्स का बेसिक फिजिक्स का काम है थ्योरी को डिवेलप करना, उन थ्योरी को समझना, अजम्पशन करना, और अप्लाइड फिजिक्स में लोग क्या करते हैं, डिवाइसेस बनाते हैं, या कहिए कि ये बहुत करीब है आपका इंजीनियरिंग के, ये अप्लाइड फिजिक्स इंजीनियरिंग के करीब होता है, ये उन थ्योरी को, जो थ्योरी है उनको एक्सपेरिमेंट में देखते हैं, या फिर कहिए कि कोई नई नई डिवाइसेस बनाते हैं, एटमॉस्फेरिक फिजिक्स, बायोफिजिक्स में, कम्युनिकेशन और लेजर में, वहाँ जितनी टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, जियो फिजिक्स में काम करते हैं, व्हीकल डायनामिक्स, फ्लूइड डायनामिक्स, मटेरियल साइंस और नैनो मटेरियल, नैनो टेक्नोलॉजी, ये अपने आप में एक बड़ा फील्ड है जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस बनाते हैं, मेडिकल लाइन में जो मशीनरी यूज हो रही होती है, या फिर सॉलिड स्टेट डिवाइसेस हैं जिनसे कम्युनिकेशन हो रहा है, ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, एनर्जी कन्वर्जन, फोटोवोल्टाइक डिवाइसेस, इन सब में लोग काम कर रहे हैं, या फिर आप लोग भी उसमें जा करके काम कर सकते हैं। अगर हम करंट रिसर्च टॉपिक की बात करें तो जो वैसे तो वही सब सभी फील्ड में काम हो रहा है, लेकिन अगर हम मेजर में देखें
तो सॉलिड स्टेट डिवाइसेस बनाई जा रही हैं, जिसमें फोटोवोल्टाइक डिवाइसेस हैं, आप समझते हैं सोलर सेल है, या फिर जितनी भी रिन्यूएबल एनर्जी है उस पर लोग काम कर रहे हैं, गैस सेंसर्स पे काम करते हैं, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सेंसर्स होते हैं, गैस के सेंसर्स हो सकते हैं, आपके प्रेशर सेंसर होते हैं, एलईडी डिवाइसेस हैं, डिस्प्ले डिवाइसेस हैं, नए नए मटेरियल बनाए जाते हैं जिन मटेरियल की डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज हम देखते हैं कि वो ट्रांसपेरेंसी की प्रॉपर्टी, कंडक्टिविटी की प्रॉपर्टी, सेल्फ हीलिंगनेस की प्रॉपर्टी, क्वांटम कंप्यूटर डिजाइन हो रहे हैं। तो ये सॉलिड स्टेट डिवाइसेस का फील्ड है। पार्टिकल फिजिक्स में लोग एलिमेंट्री पार्टिकल पे काम कर रहे हैं, पार्टिकल के बीच की इंटरेक्शन को समझने की कोशिश कर रहे हैं, बिग बैंग थ्योरी को समझने की कोशिश कर रही हैं। सोलर न्यूट्रिनो प्रॉब्लम एक फेमस प्रॉब्लम थी, स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ पार्टिकल्स हैं। इसके अलावा क्या है, रिसर्च इन फिजिक्स इज कंटिन्यूअसली प्रोग्रेस ए लार्ज नंबर ऑफ फ्रंट्स। मतलब जैसे मैंने आपको बताया, केवल मैंने ये आपको नाम लेने के लिए ये दो चीजें लिख दी, लेकिन जबकि ऐसा नहीं है कि यही फील्ड है। और अगर आप इंटरनेट पे ये सर्च करेंगे लिस्ट ऑफ द अनसॉल्व प्रॉब्लम, तो आपको एक पूरा डेटा मिलेगा जहां पर आप देख पाएंगे कि क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं जो आगे सॉल्व की जा सकती हैं। अब एक सवाल हमारे सबके मन में आता है कि हम किस तरीके से ये पढ़ सकते हैं, डेटा पढ़ सकते हैं, क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज की कभी ना कभी कमी होती है। तो बहुत सारी गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं जो फ्री कंटेंट आपको प्रोवाइड करा रही है, जैसे कि यूसर की उत्तराखंड नॉलेज बैंक है, तो इस पोर्टल पर आप जाकर के बहुत सारे जो लेक्चर्स हैं उनको देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आप सगुन ऑनलाइन जंक्शन पे जा सकते हैं, गवर्नमेंट की दीक्षा स्कीम है, स्वयं प्रभा स्कीम है, ई पाठशाला स्कीम है, नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया है, इसमें डिफरेंट लेक्चर आपको मिल जाएंगे, बुक्स मिल जाएंगी, नोट्स मिल जाएंगे, और स्वयं होता ही है, यहाँ पर आप कोर्सेज भी कर सकते हैं। तो ये आपके लिए गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं जिसमें आपको जरूर जुड़ना चाहिए और इन सबसे अवेयर होना चाहिए, ये आपको बहुत सारी चीजों में हेल्प करेंगे। और एक चीज जो मैं हमेशा, मुझे लगता है कि ये जरूरी हमें सबको जाननी चाहिए, कि हम लोगों के लिए डिफरेंट फेलोशिप्स हैं जिनमें हम अप्लाई कर सकते हैं। हो सकता है कि कुछ फेलोशिप्स हमारे लिए सुटेबल ना हो, कुछ फेलोशिप हमारे लिए सुटेबल हो सकती हैं, तो इन सब के बारे में आपको जानना चाहिए। जैसे अजमल नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन होता है, बायो इन्फॉर्मेटिक इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग प्रोग्राम है, बायो इन्फॉर्मेटिक नेशनल सर्टिफिकेशन एग्जामिनेशन है, बायोटेक्नोलॉजी फिनिशिंग स्कूल है, और फाउंडेशन ऑफ एकेडमिक एक्सीलेंस एंड एस एस स्कॉलरशिप, ईशान उड़ान वर्टिबल इंडियन प्रोग्राम, मेरिट कम मीन्स स्कॉलरशिप, प्रगति प्राइम मिनिस्टर स्पेशल स्कॉलरशिप प्रोग्राम, एस एन बोस फेलोशिप, और ये सब मैं नाम आप यहाँ पर लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। स्कॉलरशिप फॉर द हायर एजुकेशन इस तरीके की है, स्कॉलरशिप फॉर द टॉप एजुकेशन, ऐसी पोस्ट ग्रेजुएशन स्टूडेंट्स के लिए इंडिया में और फॉरेन में बहुत सारी फेलोशिप्स मिलती हैं, उन सब में आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको जो फेलोशिप आपके लिए सुटेबल है या फिर जिसमें आप एलिजिबल हैं उनमें आप अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए ये बहुत सारी फेलोशिप हैं, जिनमें से कुछ ऐसी फेलोशिप हैं जैसे मैंने आपको बताया कि वो दो कंट्री मिलकर के वो प्रोग्राम चला रही होती हैं, तो उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और इन सब फेलोशिप्स के बारे में अगर आपको जानना है तो मैं भी आपको एक वेबसाइट बताऊंगा, वहां से आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। और अवार्ड्स होते हैं, अवार्ड्स भी हमारे करियर में बहुत मायने रखते हैं, है ना, ऐसा नहीं है कि इनकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। आप जब भी कहीं पर अप्लाई करते हैं तो आपको वेटेज मिलता है अवार्ड का, तो CSR यंग साइंटिस्ट अवार्ड होता है और डायमंड जुबली, ये अलग अलग अवार्ड्स हैं। हो सकता है कि इनमें कुछ में आप एलिजिबल हो सकते हैं, कुछ में एलिजिबल नहीं हो सकते हैं। तो नारी निकेतन पुरस्कार है, नेशनल अवार्ड्स फॉर MSME, ये तो अलग है। लेकिन अगर आप रिसर्च करते हैं और अपना कुछ स्टार्टअप करना चाहते हैं तो उन सब चीजों के लिए आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो थैंक यू। और एक मैं आपको जो भी बता रहा था कि इस, ये भी आप देख सकते हैं, आई थिंक मेरी स्क्रीन आपको शेयर हो रही होगी। जी जी बोलिए। ये आप, ये वेबसाइट है, और इस वेबसाइट पे आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको सारे के सारे जितनी भी फेलोशिप्स हैं उनकी पूरी डिटेल मिल जाएगी। एक्चुअली मैं, क्योंकि टाइम कम था, सब कुछ नहीं बता पाता था, लेकिन ये मैंने आपको, यहाँ पर आप जाइएगा, यहाँ पर आपको सारी स्कीम मिलेंगी गवर्नमेंट की, क्या क्या स्कीम्स हैं जो आपके लिए चल रही हैं, और ये हो सकता है। जी जी सर, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर जिप्तेश जी फॉर योर वंडरफुल प्रेजेंटेशन, और मुझे लगता है कि बच्चों को इससे काफी कुछ फायदा मिला होगा। और ये और अच्छा रहेगा कि आप जो है अपना जो मोबाइल नंबर और ईमेल है
उसको भी आप शेयर कर दीजिएगा यहाँ पे चैट बॉक्स में, ताकि हमारे बच्चे यदि आपसे बात करना चाहें, पार्टिसिपेंट जितने भी हैं, तो वो आपसे लगातार संपर्क करके कुछ नया जानने की इच्छा होगी तो वो आपसे संपर्क कर लेंगे. एंड नाउ आई वुड लाइक टू ओपन द हाउस फॉर क्वेश्चन एंड आंसर राउंड. इफ एनी ऑफ यू हैव एनी क्वेश्चंस फ्रॉम आवर स्पीकर, द हाउस इज ओपन फॉर यू. थैंक यू वेरी मच. जितने भी हमारे पार्टिसिपेंट हैं, जो भी यदि कुछ पूछना चाहते हो जीवितेश जी से, तो आपके सम्मुख है. प्लीज रेज योर हैंड एंड आस्क योर क्वेश्चन प्लीज. और एक चीज और मैं बताना चाहूंगा, हमने फीडबैक फॉर्म अभी आपको सर्कुलेट किया है, जो आपको यहाँ पे चैट बॉक्स में दिख रहा होगा, उसको जरूर भरिएगा. उसी बेस पे हम ई सर्टिफिकेट जनरेट कर पाते हैं. आपके सर्टिफिकेट को आप तक पहुंचाने के लिए वो फीडबैक फॉर्म ही अंतिम हमारे पास सोपान होता है. जिसने वो भरा होता है उसी को ही ई सर्टिफिकेट हम जो है इश्यू कर पाते हैं. तो प्लीज यू आर रिक्वेस्टेड टू काइंडली फिल द दिस फीडबैक फॉर्म. हमने अभी फिर से यूसर के द्वारा इसको आपको भेज दिया गया है, तो आप इसको जरूर भरिएगा प्लीज. और कोई क्वेश्चन है तो आप प्लीज आप अपनी बात रखिएगा. जी मिलन खंतवाल जी कुछ कहना चाह रहे हैं तो कहें. मिलन अजय पांडे प्लीज अनम्यूट यूर सेल्फ एंड आस्क योर क्वेश्चन. संजय ठाकुर सर. या प्लीज सर, जैसे ग्रेजुएशन करते हैं उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन होती है. पहले आप अपना नाम और अपने इंस्टीट्यूशन का नाम बताइएगा, आप क्या करते हैं, उसके बाद प्लीज आस्क योर क्वेश्चन. सर मैं एक स्टूडेंट हूं, मैं रामनगर पीएनजी पीजी कॉलेज से हूं और मेरा नाम अंकित ध्यानी है. गुड जी, आप पूछिए. सर जैसे हम ग्रेजुएशन करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, तो लगातार एक जॉब सिक्योरिटी का खतरा बना रहता है. मतलब हम छोटी क्लास से आते हैं तो हम जॉब के पीछे ज्यादा जल्दी भागते हैं. जी जी. तो एक जॉब करना ज्यादा सही है या कोई स्टार्टअप करना? और अगर कोई जॉब करना ज्यादा सही है तो कौन सी जॉब ऐसी है जो रेप्यूटेड भी हो या फिर हमारे लिए ज्यादा बेनिफिशियल हो, जिसको हम आगे भी अपनी अगर कोई अच्छी जॉब देखते हैं उसके बेसिस पे तो उसको कहीं आगे भी यूज कर पाए या फिर उसका कुछ एक्सपीरियंस हमारे लिए कामयाब रहे. मतलब एक अच्छी और सबसे जल्दी जॉब सिक्योरिटी हमें किस क्षेत्र में देखने मिल सकती है, क्या आप बता सकते हैं? तो देखिए, मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला था कि पहले आपको देखना होगा कि आपका इंटरेस्ट किधर है ना. अगर आपको जॉब ही चाहिए, बिल्कुल अच्छी बात है. सबका मोस्टली एम यही रहता है, ज्यादातर लोगों का पढ़ाई यही हमें एक रास्ता दिखा दिया जाता है कि पढ़िए और जॉब करिए. तो जॉब्स, क्योंकि मैंने आपको बताया कि आपके पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं, पहले आपको मुझे लगता है कि ये समझना चाहिए कि हमारा इंटरेस्ट कहाँ पर है. बिकॉज जितना भी मैंने लर्निंग की है या मैंने और लोगों को सुना है देखा है, उनका एक ही बात कहनी होती है कि पहले आप अपना इंटरेस्ट देखिए, देन क्यों इंटरेस्ट देखिए. सवाल ये है कि क्यों इंटरेस्ट देखिए. इंटरेस्ट इसलिए देखना चाहिए बिकॉज जो भी आप अपने डेली लाइफ में देखते होंगे, जिस भी काम में आपका इंटरेस्ट है, उस काम को आप अपनी, कहिए कि एक शब्द होता है, तन्मयता के साथ करते हैं, है ना. 100% आप अपना देते हैं. और जिस भी काम में आप अपना 100% देते हैं, तो मैंने अपने करियर में भी देखा है, अपने दोस्तों के करियर में भी देखा है, अपने बड़ों के में भी देखा है, कि वो जरूर सक्सेस होते हैं. हो सकता है कि चीजें डिले हो सकती हैं, लेकिन अगर आप अपने काम को 100% तन्मयता के साथ कर रहे हैं तो जरूर सक्सेस होंगे. अब दूसरा सवाल होता है कि जॉब करना चाहिए या स्टार्टअप करना चाहिए. देखिए, ये दो चीजों पर निर्भर करता है, क्योंकि जॉब में आपका इन्वेस्टमेंट जीरो होता है. पहली चीज ये समझिए, केवल आप अपने आप को इन्वेस्ट करते हैं, अपनी नॉलेज को इन्वेस्ट करते हैं. लेकिन जो आप स्टार्टअप करते हैं उसमें आप अपने आप को तो इन्वेस्ट करते ही हैं, उसके साथ साथ आपको फाइनेंशियली भी इन्वेस्टमेंट करना होता है. अब दो ऑप्शन है, या तो आप अपना फाइनेंस इन्वेस्ट कर दीजिए, या फिर गवर्नमेंट की जो स्कीम है उनसे आप दे दीजिए. लेकिन उनको कन्विंस करना होता है. कैसे कन्विंस करना होता है? अपना आइडिया दे करके. तो आपके पास अगर लगता है कि बहुत अच्छा आइडिया है आपके पास, तो आप वहां पर भी अप्रोच कर सकते हैं. मुझे लगता है कि स्टार्टिंग में हमको दोनों डायरेक्शन में अप्रोच करना चाहिए. एज ए बिगिनर आपको जॉब की तरफ भी सोचना चाहिए, और अगर आपके पास बहुत अच्छा आइडिया भी है तो आपको जो फंडर हैं, जो फाइनेंशियर हैं, उनकी तरफ भी सोचना चाहिए और अपना आइडिया उनके आगे रखना चाहिए. अगर वो आपके आइडिया से कन्वेंस हो सकते हैं और आपको फंड मिल जाता है तो बहुत अच्छी चीज है.
सर ऐसी कौन सी स्कीम है जो गवर्नमेंट कर रही है? जैसे मैंने आपको बताया कि अभी गवर्नमेंट ने एमएसएमई चलाया है, तो स्टार्टअप ग्रांट है गवर्नमेंट की, तो वहां पर या स्टार्टअप के लिए लोन मिलते हैं, तो ये आपको सब डिटेल इंटरनेट पर मिल जाएंगी। आप थोड़ा सा भी बैठेंगे जहां आप देखेंगे कि हाउ टू स्टार्ट माय ओन बिजनेस एंड व्हाट आर द स्टार्टअप स्कीम ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, तो आपको ऑब्वियसली सारी डिटेल मिलनी स्टार्ट हो जाएंगी। और जैसे सर मैं पहले ही बता दिया था आपको कि जैसे ग्रेजुएशन के बाद चाहिए तो एसएससी वगैरह आपके लिए खुले रहते हैं, यूपीएससी यदि आप बहुत ब्राइट हैं और बहुत जल्दी करना चाहते हैं तो आप जो है यूपीएससी आपके लिए आमंत्रित करती है, और उसके साथ साथ पीएससी हमारे जो स्टेट का है उसके थ्रू भी आप जो है आईएएस और पीसीएस तक आप बन सकते हैं यदि आपकी एग्जामिनेशन में और अपने जैसे सर ने कहा कि जिसमें इंटरेस्ट होगा उसी बेस पे आप आगे बढ़ सकते हैं, और बहुत सारी आपके पास ग्रेजुएशन के बाद ही सारे डायरेक्शन आपके खुल जाते हैं, तो बहुत सारी क्षेत्र हैं आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। एनी क्वेश्चन प्लीज, कोई और अपनी बात रखना चाहता हो? जी सर मैं रखना चाहता हूँ। जी बोलिए प्लीज। जी सर जैसे कि स्टार्टअप की पहले जरा अपना नाम नाम और जरा पता लग जाए कि आप कहाँ से बोल रहे हैं। मैं रोहित भारद्वाज कोटद्वार से। जी बोलिए प्लीज। जी सर मैं ये सर ने बताया भी कि स्टार्टअप से रिलेटेड बताया, तो उसी से रिलेटेड मेरे माइंड में कुछ चल रहा था तो मैं उसे ही शेयर करना चाह रहा था कि एक प्लान था जैसे बीएससी करने के बाद हम मतलब लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि उसमें केमिस्ट्री की नीड होती है ना, तो उसमें क्या होता है कि पेस्टिसाइड्स का स्टार्टअप होता है, पेस्टिसाइड जैसे कि आउटलेट्स होते हैं ना मैकडोनल्ड्स ये देहरादून में जैसे, या इनको मैंडेटरी होता है कि इन्हें हर महीने अपना पेस्टिसाइड रिलेटेड अपने किचन वगैरह में करवाना होता है। जी तो ये एक इससे रिलेटेड एक स्टार्टअप मतलब मेरे माइंड में चल रहा था, तो मैं थोड़ा उससे ही कंफ्यूजन में था कि मतलब ये कैसा रहेगा, अगर थोड़ा सा आपको इस मैं थोड़ा सा अगर थोड़ा सा लाइट डालना चाहोगे तो थोड़ा सा बेटर रहेगा मेरे लिए। देखिए भैया मतलब स्पेशली तो हमने इसमें कुछ नहीं मतलब जानते हैं, लेकिन ये है कि अगर आप अप्रोच सिंपल सा एक तरीका जो मैंने आपको बताया, आप अपना आइडिया लीजिए और उसको जो भी कंसर्न आपकी फंडिंग एजेंसी है उसके आगे रखिए, और अगर वो आपके आइडिया से कन्वेंस होते हैं तो वो आपको फंड करेंगे। सिंपल सी बात जैसे हम अपनी फेलोशिप की बताते हैं, हम अपना किसी फेलोशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो हम अपना एक रिसर्च प्रपोजल अपना आइडिया उनके आगे रखते हैं, वो अगर हमारे आइडिया से कन्वेंस होते हैं तो वो हमको फंड करते हैं। और यहाँ पे मैं ये जोड़ना चाहूंगा जैसे आपने पहले भी बता दिया था डॉक्टर जी वितेश ने, एमएसएमई जो हर एक उसमें हर आपके जैसे जो है कोटद्वार में भी है देहरादून में भी है, तो आप उनसे भी संपर्क कर सकते हो, उनका एक फॉर्म होता है, आप उसका अपना आइडिया लिखिए और छोटे से जो हमारे जो है चूंकि छोटे उद्योगों के लिए होता है तो वो जो है आपको फाइनेंशियली भी सपोर्ट करते हैं, और यदि आपका जब उद्योग लग जाता है तो उसको मॉनिटर भी करते हैं और हर प्रकार से आपको सहयोग करेंगे, तो मुझे लगता है आप उनको भी अप्रोच कर सकते हैं, और विभिन्न यदि रिसर्च का फील्ड है उसमें कुछ और नया रिसर्च भी करना चाहते हैं तो विभिन्न रिसर्च एजेंसी से भी आप बात कर सकते हैं। जी थैंक यू। ओके सर थैंक यू। एनी अदर क्वेश्चन प्लीज, कोई और पूछना चाहते हो? और इन बिटवीन मैं फिर से कह दूं कि जो फीडबैक फॉर्म आपको सप्लाई किए हैं प्लीज उसको फिल द फीडबैक फॉर्म ताकि आपकी एंट्री यहां तक आती है। सर जब जैसे हम एमएससी कर रहे हैं उस टाइम पे भी रिसर्च पेपर्स लिख सकते हैं अपने जो हमारे टीम की गाइड। देखिए रिसर्च पेपर आप लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप जो डिसर्टेशन प्रोजेक्ट करते हैं और उसमें आपको लगता है कि मेरा रिसर्च का काम है तो आपने जिन डिसर्टेशन का प्रोजेक्ट आप अपने किसी गाइडेंस में ले रहे हैं या कोई प्रोफेसर जी पहले अपने को म्यूट कर दीजिए उसके बाद बात करते हैं ना, नहीं तो सुनाई नहीं दे रहा। जी प्लीज डॉक्टर साहब बताइए। तो जैसे कि आप एमएससी में कुछ रिसर्च का काम करते हैं है ना, जैसे जनरली ज्यादातर जो कोर्सेज हैं यूनिवर्सिटीज हैं वहाँ पे डिजर्टेशन का प्रोग्राम होता है, तो डिजर्टेशन में आपने कुछ रिसर्च का काम किया है तो उसको आप पेपर में लिख करके बिल्कुल कहीं पर भी पब्लिश करा सकते हैं अगर वो पब्लिश हो सकता है तो।
लेकिन उसमें बस थोड़ा सा ये ध्यान रखिए कि जिन भी सर के साथ आप अप्लाई कर रहे हैं, मतलब जिनके सर के साथ आपने काम किया है, उनको जरूर कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए और उनके साथ पूरा गाइडेंस में काम करना चाहिए। इंडिपेंडेंटली कभी ऐसा नहीं करना है, क्योंकि देखिए रिसर्च में एक बड़ी जो इम्पोर्टेंट चीज होती है वो पायरेसी का टर्म होता है। तो आपको कोई भी काम रिसर्च में ऐसा नहीं करना है कि वो कुछ चीजें हाइड करें, या फिर आप उसको मतलब किसी दूसरे के साथ आपने वो काम किया है और उनको वो क्रेडिट ना दें। तो रिसर्च जब आप करते हैं तो पहले ही जब हमको पीएचडी या किसी चीज में एनरोल कराया जाता है तो हमको ये पूरी चीजें डिटेल पढ़ाई जाती हैं कि आप जितना भी रिसर्च का काम करेंगे उसको पूरा ट्रांसपेरेंट रखेंगे, जिस भी व्यक्ति का उसमें इन्वॉल्वमेंट है उसको क्रेडिट देंगे उसको, और जहां से भी आपने काम किया है उसको रेफरेंस देंगे। ठीक है, तो इन चीज दो चार मोटी बातों का ध्यान रखना है और आप पेपर छाप सकते हैं अगर आपका पेपर पब्लिश होगा तो। कोई और क्वेश्चन? एनी अदर क्वेश्चन प्लीज। किसी का कोई और क्वेश्चन है? सर आई एम अपर्णा शुक्ला। सर आई वांट टू आस्क माय क्वेश्चन। या प्लीज। सर मेरा क्वेश्चन ये था कि अगर हम अपनी पीएचडी फॉरेन कंट्रीज से करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या प्रोसीजर रहेगा और कैसे हम लोगों को वहाँ पे एडमिशन मिलेगा? तो देखिए पीएचडी अगर आप फॉरेन पीएचडी आप फॉरेन से करना चाहते हैं तो कुछ दो तीन तरीके होते हैं जिनको आप अडॉप्ट कर सकते हैं। एक जो बेसिक होता है जीआरई का एक एग्जाम होता है, तो जो वर्ल्ड वाइड यूज होता है आप उस एग्जाम को देकर के, जैसे इंडिया में गेट होता है ऐसी जीआरई होता है नेशनल मतलब वर्ल्ड वाइड, उसमें एक अच्छा स्कोर लेंगे और जहां पर भी आप जिस भी इंस्टीट्यूट में अप्लाई करना चाहते हैं वहां पर एक वैलिड जीआरई स्कोर मांगा जाता है और उसको आपको कंसीडर करते हैं। देन अगर आप उनको सुटेबल कैंडिडेट लगते हैं तो वो आपको इंटरव्यू की कॉल करते हैं, वो इंटरव्यू आपका स्काइप या ऑनलाइन इस तरीके से हो जाएगा और फिर आप उसमें एनरोल हो सकते हैं। एक तरीका ये होता है। दूसरा तरीका ये होता है कि अगर कोई यूनिवर्सिटी कोई इंस्टीट्यूट अपनी पीएचडी के लिए पोजीशन निकाल रहा है तो आप डायरेक्ट भी उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, वो आपकी स्क्रीनिंग करेंगे, अगर उनको लगता है कि ये सुटेबल कैंडिडेट है तो आपका इंटरव्यू होगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तीसरा तरीका ये होता है, कुछ इंटरनेशनल फेलोशिप्स हैं या इंटरनेशनल फंडिंग एजेंसी हैं वो आपको फंड करती हैं पढ़ाई करने के लिए, तो आप उनमें अप्लाई कर सकते हैं और जब आपको वहां से वो फंड मिल जाता है, या कहिए कि जब उसमें आप उन एप्लीकेशंस के लिए उन फेलोशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो वहीं पर आपसे वो डिमांड करते हैं कि आप कहाँ पर काम करना चाहेंगे किसके साथ काम करना चाहेंगे और आपको वो फंड मिल जाता है तो भी तब भी आप पीएचडी में एनरोल कर सकते हैं। तो ये बेसिक तरीके हैं पीएचडी में फॉरेन से अप्लाई करने के। इंडिया में जो गेट का स्कोर है वो भी वैलिड हो जाता है कुछ इंस्टीट्यूट्स में, तो ये तरीके हैं बाहर से अगर आपको पीएचडी करनी है तो। आप डायरेक्ट कुछ प्रोफेसर्स होते हैं उनको भी अप्रोच कर सकते हैं, आपको लग रहा है कि मान लीजिए आपने फील्ड देखा कि मैं नैनो साइंस में काम करना चाहता हूँ, सेंसर पे काम करना चाहता हूँ, तो आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे कि सेंसर्स में कौन कौन काम कर रहे हैं, तो आप उन लोगों को देखेंगे और आपके सुटेबल जो भी आप उनके रिसर्च पेपर उनका रिसर्च फील्ड रहेगा उनको आप अप्रोच करेंगे और उनको लगता है कि आप सुटेबल कैंडिडेट हैं तो आप उनको बुला सकते हैं। थैंक यू। जी धन्यवाद सर। कोई और यदि अपनी क्वेरी रखना चाहता हो प्लीज। यस सर। सर गुड मॉर्निंग। या योर इंट्रोडक्शन एंड योर क्वेश्चन प्लीज। सर मेरा नाम नितिका है, मैं बीबीयू लखनऊ से एमएससी फिजिक्स कर रही हूँ। सर मेरा ये क्वेश्चन है कि यूपीएससी जो कंडक्ट कराता है जियो फिजिक्स का एग्जाम, उसके बाद क्या स्कोप्स है उसके? क्या उसके बाद मतलब उसके स्कोप्स क्या है? उसके स्कोप सीधी जॉब होती है और वो आपको क्लास 1 ऑफिसर्स की जॉब होती है। जियो फिजिसिस्ट जियो केमिस्ट की भी अलग अलग पोस्ट आती है, एक एडवर्टाइजमेंट आता है उस एडवर्टाइजमेंट में अलग अलग पोस्ट होती हैं, तो जहां पर एमएससी फिजिक्स कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है वो जियो फिजिसिस्ट की जॉब होती है। और उसके लिए आपको अब तो प्री और मेंस दोनों एग्जाम कर दिए, पहले तो केवल एक सिंगल एग्जाम होता था, अब प्री और मेंस दोनों एग्जाम आपको देने होते हैं और अगर आप क्वालिफाई कर लेते हैं इंटरव्यू होता है फिर अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो जो कुछ जियोलॉजी में काम कर रहे होते हैं इंस्टीट्यूट्स हैं या गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन है उसमें आपको पोजिशन मिल जाती है, वहां पर आप काम करते हैं। थैंक यू सर। एनी अनदर क्वेश्चन? कोई और
हमारे पार्टिसिपेंट, हमारे प्रतिभागी कुछ बोलना चाहें, अपनी बात रखना चाहें, एनी क्वेरी? देखिए, ये प्लेटफॉर्म तो बहुत अच्छा है, इसमें आप कैसे भी बात कर सकते हैं। जैसे आपका इसमें नर्वसनेस की कोई ऐसी कंडीशन आती नहीं है, शुरू शुरू में तो लोग नर्वस होते होंगे। अब तो ये है कि आपने अपना चेहरा भी बंद कर रखा, आप कैसे भी चाहे पढ़ के कहीं लिख के कुछ भी आप अपनी बात तो रख ही सकते हैं। अदरवाइज कई बार घबराहट होती है कि कैसे मैं अपनी बात रखूं, तो आपका यहाँ पे स्वागत है। ये मंच आप ही के लिए है, ये आप ही लोगों के लिए जो है ये आयोजन भी किया गया है, और इस प्रकार के और अन्य भी आयोजन लगातार यूसर पहले भी करता आया है, आगे भी करता रहेगा। तो मेरी ये ख्वाहिश रहेगी कि आप जो भी अपनी बात पूछना चाहते हो तो इस मंच पे पूछ सकते हैं। उसके अलावा अभी आप जो है सर से अलग से भी बात कर सकते हैं, या किसी विशिष्ट विषय का आपको यदि ऐसा चाहिए किसी फील्ड का, तो हम उसके लिए भी एक्सपर्ट आगे भी आपके लिए अरेंज कर सकते हैं, ताकि आप उस क्षेत्र के बारे में जानना चाहें उसके लिए जो है जान सके। कोई और कोई अपनी बात रखना चाहे, कुछ पूछना चाहते हो तो प्लीज, आपका स्वागत है। सर, गुड आफ्टरनून सर। जी गुड आफ्टरनून, प्लीज योर इंट्रोडक्शन एंड योर क्वेश्चन प्लीज। यस सर। सर मेरा नाम फिजा सलमानी है, मैं बीएससी पीसीएम से की सेकंड ईयर की छात्र हूँ, और मैं ये क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ, जो एसएससी एग्जाम है सर, उसमें विच पोस्ट इज एलिजिबल फॉर गर्ल्स, बेस्ट पोस्ट? आप कहाँ से बोल रही हैं मैम? सर मैं उत्तराखंड से बोल रही हूँ, देहरादून उत्तराखंड। किस इंस्टीट्यूट में पढ़ती हैं? सर एसजेआर पीजी कॉलेज। कॉलेज, ठीक है ठीक। तो देखिए, आप एसएससी की बात कर रही थी, मैंने आपको बताया था कि एसएससी में जो मेन एग्जाम होते हैं, एक सीजीएल के नाम से होता है और एक सीएचएसएल के नाम से होता है, ठीक है। तो जो सीजीएल होता है उसमें ग्रुप बी और ग्रुप सी की जॉब मिलती है, और मुझे नहीं लगता कि अब कोई ऐसी दिक्कत है कि कोई ये लड़की के लिए नहीं है या ये लड़के के लिए नहीं है। तो ज्यादातर जॉब्स ऐसी हैं जहां पर आप अपने लिए कंफर्टली जॉब कर सकते हैं, और ग्रुप बी और सी की सब अच्छी जॉब्स होती हैं, बिकॉज यहाँ पर आप असिस्टेंट ऑफ या तो असिस्टेंट लेवल की जॉब मिलती है आपको, जैसे असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, और सीपीओ बी में भी आप जा सकते हैं, सेंट्रल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन, तो वहां पर भी आपको अच्छी जॉब मिलती है। तो मुझे लगता है कि ऐसा नहीं है कि कोई स्पेशल जॉब आपके लिए सही नहीं है या आपके लिए सही है ना। तो सभी जॉब में आप अप्लाई कर सकते हैं। हो सकता है कि जैसे सीडीएस के केस में ऐसा होता है कि वहां पर ओटीटी करके कुछ आता है, ओटीजी या कुछ, मुझे थोड़ा सा याद आ रहा है, वहां पर लड़कियां अप्लाई करती हैं, बाकी जगह नहीं कर सकती थी, लेकिन अभी भी उसमें भी खोल दिया है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपके लिए कोई सुटेबल नहीं है। और फिजा जी, आज तो समुद्र से लेके और ऊपर आसमान तक जो है हमारी मातृशक्ति छाई हुई है, हमारी लड़कियां छाई हुई हैं, और कंधे से कंधे मिलाती हुई है, और ये कहूं कि वो जो है औरों से पुरुषों से भी आगे अब बढ़ गई हैं, तो कोई अतिशयोक्ति नहीं है। तो आपके लिए सारा आकाश खुला हुआ है, आप अपने आप को उसके लिए तैयार कीजिए, हर जगह आपकी आवश्यकता है। और निशान जी, थैंक यू जी। बोलिए प्लीज। जी जी धन्यवाद। कोई और कोई क्वेश्चन हो? सर मेरा क्वेश्चन है कि आईएसआरओ में एग्जाम दे सकते हैं? मैं पहले जरा अपना नाम और कहां से बोल रही हैं, एक कौन सी क्लास की हैं आप, और सेकंडली जरा आवाज को जरा बढ़ा कर के दे दीजिए। सर आई एम अपर्णा शुक्ला एंड आई एम डूइंग माय पोस्ट ग्रेजुएशन फ्रॉम बीबीए यूनिवर्सिटी एमएससी फिजिक्स। सर मेरा ये क्वेश्चन ये है कि अगर हम एमएससी सेकंड ईयर में है, मतलब हमारा एमएससी कंप्लीट नहीं हुआ है, फिर भी हम आईएसआरओ सर साउंड कम आ रहा है। मेरा क्वेश्चन है कि एमएससी मतलब सेकंड ईयर में जब हमारा एमएससी कंप्लीट नहीं हुआ है, फिर हम आईएसआरओ के लिए एग्जाम दे सकते हैं, एलिजिबल हैं या नहीं? आईएसआरओ इसरो? यस सर। हाँ, तो देखिए, किसी भी एग्जाम की सिंपल सी स्टोरी होती है, या किसी भी जो भी आपका फॉर्म होता है वहां पर लिखा होता है क्लियर एलिजिबिलिटी। जहां पर जैसे नेट का एग्जाम होता है तो वहां पर अपीयरिंग होता है कि फाइनल ईयर के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कहीं पर जेआरएफ की पोस्ट आती है, मान लीजिए इसरो में जेआरएफ या साइंटिस्ट की पोस्ट आती है, तो वहां पर क्लियरली लिखा होता है कि आप एमएससी क्वालिफाई होने चाहिए। तो बिकॉज आप अभी एमएससी क्वालिफाई नहीं है, तो मुझे नहीं लगता कि अप्लाई कर सकते हैं। ठीक
लेकिन ये पोस्ट टू पोस्ट डिपेंड करेगा, कहीं अपियर्ड भी चल जाता है तो वो आपको विज्ञप्ति देखनी पड़ेगी जो एडवर्टीजमेंट है कि उसमें क्या मांगा गया है। विभिन्न पदों के लिए किसी में जो है एमएससी फाइनल में भी आप अप्लाई कर सकते हैं, देन यू हैव टू क्लियर योर एमएससी। ओके सर, थैंक यू जी। एनी क्वेश्चन प्लीज सर? अंकित ध्यान अगेन सर, अंकित ध्यान अगेन सर, मैं कह रहा हूं, मैं पूछना चाह रहा था, अगर कोई जैसे कोई क्या सर मैं ही हूँ, अगर जॉब नहीं करना चाहे तो और कुछ मतलब और अदर अपॉर्चुनिटीज क्या हो सकती है, अगर जॉब करने ही नहीं है तो उसके अलावा और क्या कर सकते हैं? देखिए, जॉब किसको आप कहेंगे, है ना? जॉब का मतलब क्या होता है आपकी नजर में? मतलब ये कि आप टाइम टू टाइम ऑफिस जा रहे हैं तो काम कर रहे हैं, उसको अगर आप जॉब कहेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा काम होता है कि जिसमें आपको काम नहीं करना होगा। मीन ये है कि अगर कोई अपनी कंपनी भी ऑन कर रहा है तो वहां पर भी उसको एक टाइम है जिस पर ऑफिस में जाना होगा और लोगों को देखना होगा, अपना मॉनिटर करना होगा। और दो तरीके की अप्रोच भी कह सकते हैं, एक वो जो खुद बॉस है मतलब अपना काम खुद रन कर रहे हैं, लेकिन उनको भी अपने कस्टमर्स का सुनना पड़ेगा या उनके डिमांड करनी पड़े, उनके अकॉर्डिंग काम करना होगा। एक होता है जिसको आप एडिशनल जॉब या रेगुलर जिसके टाइम में आप कह रहे हैं, जैसे टीचर या एकेडमी की जॉब, तो वहां पर आपको एक काम मिल जाता है, आप वो काम करते हो। तो दो चीजें मेजर हैं, एक वो है जहां पर आपको काम मिलता है, आपको काम करना होता है, एक वो होता है जहां पर आप अपनी मर्जी का काम कर रहे होते हैं। तो जॉब मतलब काम तो आपको हमेशा करना ही पड़ेगा जहां भी आप करना चाहते हैं। सर आपका म्यूट हो गया है, सॉरी। जो आप अपनी मर्जी का अगर काम करना चाहते हैं तो अपनी मर्जी का काम करिए, लेकिन उसमें आपको सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेनी पड़ेगी, अपने आप के अंदर कैपेबिलिटी डेवलप करनी पड़ेगी। और मैंने जैसे पहले बोला ही था, कोई पूछ रहे थे, फाइनेंस को आपको अरेंज करना होगा। तो ऑप्शन ऐसा नहीं है कि नहीं है, आप कुछ भी कर सकते हैं लेकिन आपको करना तो पड़ेगा ही, ऐसा नहीं है कि बिना करे कुछ मिल जाएगा। बस मुझे तो लगता है यही जवाब होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, और किसी भी चीज को वैसे भी समझने के लिए कहीं ना कहीं किसी ऑर्गेनाइजेशन से एक बार आपको जुड़ना पड़ता है किसी भी टॉप लेवल पे पहुंचने के लिए। और सेकेंडली, जैसे आप शायद जितना मैं समझ पा रहा हूँ, किसी आप डायरेक्टली कहीं जो है ऐसे जिस उस नौकरी या सर्विस जिसको कह रहे हैं उस टाइप का नहीं करना चाह रहे हैं, तो निसंदेह आप अपना कोई भी किसी प्रकार का एक जो है व्यवसाय कहिए या कोई जो है आज की डेट में नई नई जो है आइडियाज आ रहे हैं, आप किसी प्रकार से अपने आइडियाज को डेवलप करते हुए केवल जो, क्योंकि आज सेंट्रल गवर्नमेंट भी इसी के लिए प्रमोट कर रही है कि आप जो है दूसरे के यहाँ जॉब मांगने मत जाइए, आप खुद जॉब प्रोवाइडर बनिए। तो आप इस टाइप का कुछ सोच सकते हैं कि जिसमें स्वयं ही क्या आप औरों को भी रोजगार दें, आपके लिए वो सारा फील्ड आपका इंतजार कर रहा है, तो आप उसमें भी अपना वो कर सकते हैं अपना। लेकिन हर जगह, जैसे सर ने कहा कि हर जगह ही हमको मेहनत तो हर जगह चाहिए होती है, एक ध्येय जरूर चाहिए होता है, कंसंट्रेशन और उसके साथ साथ एक जिसको डिवोशन कह सकते हैं कि एक समर्पण हर जगह चाहिए। यदि आपके अंदर समर्पण की भावना है, कुछ करने की लगन है, तो आपके लिए हर क्षेत्र आपका स्वागत कर रहा है और आप हर जगह ही सक्सेस होंगे। तो आप अन्य क्षेत्र भी, सारे क्षेत्र जितने आप देख रहे हैं सभी आपके लिए खुले हुए हैं। कोई और कुछ पूछना चाहते हो? यस सर। जी सर। जी एक एक करके जी, अमीर हुसैन जी, जी पूछिए प्लीज। गुड मॉर्निंग सर, गुड आफ्टरनून सर, सॉरी प्लीज। हाँ, ये जो है गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून सर जी प्लीज। मेरा नाम आमिर है, मैं AIMT कॉलेज से MSc कर रहा हूं और मैं जैन के। कहां पे है सर? कहां पे है ये कॉलेज? देहरादून सर, देहरादून। ओके राइट जी, प्लीज आस्क योर क्वेश्चन। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं थैंक यू करना चाहता हूं डॉक्टर ओबी नोटियाल सर का और जेवीती सर का, जिन्होंने हमें इतना इन्फॉर्मेशन दिया है कि हम अपने फील्ड, जो हमारा फील्ड है, मेरा अपना फील्ड है फिजिक्स है, इसके बारे में हमें हमारे बहुत सारी जो इन्फॉर्मेटिव्स है वो हमें इन्फॉर्मेशन दे दिया कि ताकि हमें अपने फील्ड के बारे में कुछ पता होना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं और इसका जो हमारा आगे का अप्रोच है वो कहाँ क्या है हमारा और इसका बेनिफिट क्या है, इस फील्ड की जो
मतलब इतनी सारी खूबियां हैं, ये हम डॉक्टर जवेदी सर ने हमें बहुत अच्छी तरीके से इनको हम इसका शुक्रिया करना चाह रहे हैं। इन्होंने मतलब बहुत अच्छे से हमें समझा है। और इसके बाद मेरा क्वेश्चन ये है, और मैं एमएससी परस्यू कर रहा हूँ, फिजिक्स में परस्यू कर रहा हूँ AIIMT कॉलेज से। तो मेरा ये क्वेश्चन है कि हम एमएससी परस्यू कर रहे हैं तो, लेकिन हमारा पहले स्टेप बाय स्टेप होना चाहिए, हमारा हमारा मतलब पहले ही जॉब के लिए नहीं सोचना चाहिए हमें ये करना है वो करना है। ड्यूरिंग एमएससी हमें बेटर क्या रहेगा हमारे लिए, हम एमएससी में अपने स्टडीज पे फोकस करें या किसी एग्जाम के बारे में सोचे, तो इसके बारे में आप सर हमें बताइए। मतलब हमें कोई नेट का एग्जाम के लिए सोचना चाहिए या पहले हमें अपने जो मतलब सिलेबस होगा उस पर फोकस्ड रहना चाहिए। देखिए, पहली चीज तो आप ये समझ, बड़ा अच्छा सवाल है ना, और ये मैं मतलब नोटिस कर रहा हूँ सभी को लोगों के ना, यही हम बताना भी चाह रहे थे कि आपको डाइवर्ट नहीं होना चीजों से लेकर के। फॉर एग्जाम्पल, कहीं पर कोई भी एग्जाम हो और वहां पर एमएससी लेवल है या कहीं पर ग्रेजुएशन लेवल मांगा गया है, तो ये एक अंडरस्टूड है कि वहां पर अगर एमएससी का एग्जाम, एमएससी लेवल का एग्जाम है, तो उसमें एमएससी का ही सिलेबस आने वाला है, कहीं और चीजें नहीं आएंगी। एक अंडरस्टूड चीज होनी चाहिए। तो फॉर एग्जाम्पल, अगर हम नेट गेट JRF की बात करें, तो वहां पर एग्जाम होता है एमएससी फिजिक्स के बाद। तो ये मान करके आप चलिए कि वहां पर आपका एमएससी का सिलेबस ही आना है। और फिजिक्स के केस में तो ऐसा है कि ऑलमोस्ट हमको वही सिलेबस पढ़ाया जाता है जो हमारे नेट का या गेट का सिलेबस है, जबकि जो आप इंटरडिसिप्लिनरी कोर्सेज में होते हैं तो वहां पर ऐसा थोड़ा सा होता है कि कोर्स अलग हो जाता है थोड़ा सा, लेकिन फिजिक्स के केस में तो लकीली ऐसा है कि वही सेम सिलेबस आपको जो एग्जाम का सिलेबस है वही मिलने वाला है, चाहे वो गेट का हो या फिर नेट का हो। तो यहाँ पर आपकी प्राइम जो ड्यूटी होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि आप अपना जो सिलेबस है, जो एमएससी का सिलेबस है, उसको अच्छे से पढ़ें, उन कॉन्सेप्ट को अच्छे से जानें। और जो कॉन्सेप्ट को अच्छे जानने से का मतलब मेरे लिए ये होता है, मैं पढ़ाते हुए भी सोचता हूँ कि कॉन्सेप्ट आपके चारों तरफ घूमना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अभी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हम देख रहे हैं, हमने एक्सपेरिमेंट भी पढ़ा, तो हमको दिखना चाहिए कि एक वैक्यूम ट्यूब होगी और वहां पर मेटल होगा, लाइट आएगी, टकराएगी, दिखेगी। और ये जब आपको इस टाइप की कॉन्सेप्चुअल नॉलेज हो जाती है, तो आपको जो साइंटिस्ट का या फिर जिन्होंने भी वो प्रिंसिपल दिया है, उनका ऑब्जेक्टिव समझ में आता है। जब आपको ये ऑब्जेक्टिव समझ में आ जाता है, तो आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। यही आपको एमएससी ड्यूरेशन में करना होता है। जब आपको करना होता है एग्जाम क्वालिफाई, तो वहां पर आपको उन्हीं एप्लीकेशंस का यूज करना होता है। फॉर एग्जाम्पल, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की हम बात कर लेते हैं, वहां पर ये तो चीजें आपको पढ़ा दी गई कि भाई इंटेंसिटी बढ़ेगी लाइट की तो करंट बढ़ेगा। वहां पर सवाल आपसे यही पूछ लेंगे कि इंटेंसिटी 2 टाइम्स कर दी जाए तो करंट कितना हो जाएगा। ये तब आपको समझ में आएगा जब आपने दोनों चीजें बड़ी अच्छे से समझ रखी हैं। तो मेरा मतलब, हमेशा हर स्टूडेंट से कहना ये होता है, आप जो भी काम कर रहे हैं उस काम को अपने 100% डेडिकेशन से करिए, और उसी का यूज आपको आगे होना है, और वही आपको कामयाब भी करेगा। तो मुझे लगता है यही होना चाहिए। थैंक यू सर। अब एक आध क्वेश्चन कोई पूछना चाहते हो, अदरवाइज तो हम शायद जो है बियॉन्ड टाइम, हम जो है कुछ जैसे अभी बात भी हो रही थी गुड मॉर्निंग से गुड आफ्टरनून, और जो है ये आगे बढ़ता जा रहा है, तो मैं चाह रहा हूँ कि यदि एक आध क्वेश्चन कोई और किसी के मन में है तो आप हेलो सर, अपनी बात रख सकते हैं तुरंत। जी हेलो सर, गुड आफ्टरनून सर। माय सेल्फ विकास कुमार जायसवाल, आई एम स्टडिंग इन BBU यूनिवर्सिटी लखनऊ। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर हमारा एमएससी कंप्लीट होने वाला है, हम नेट JRF क्वालिफाई कर लेंगे, उसके बाद हम क्या कैसे अपने जो इंस्टीट्यूट है जहाँ से हमको PhD करना है या रिसर्च करना है, वो हम कैसे सर्च करें और कैसे मतलब अप्रोच करें अपने सुपरवाइजर को, सर तो कुछ आप देखिए, बताएंगे अपने एक्सपीरियंस से? हाँ, इसका क्या होता है, मैंने आपको अभी बताया था कि PhD एक कोर्स है ना, तो कोर्स के लिए आपका एडवर्टाइजमेंट आता है। किसी भी इंस्टीट्यूट में आप चले जाइए, चाहे आप यूनिवर्सिटी पे जाना चाहते हैं या फिर रिसर्च लेबोरेटरी में जाना चाहते हैं या इंस्टीट्यूट IIT या आइजर या इस तरीके के इंस्टीट्यूट में जाना चाहते हैं, तो सबके अपने एक एडवर्टाइजमेंट आते हैं, इंडिविजुअल एडवर्टाइजमेंट आपको मिलेंगे। आप एक ये टाइम होता है कि भाई 2 टर्म में PhD में एडमिशन जनरली होता है, एक तो मिड सेशन में हम देखते हैं जनवरी टाइम में लोग रिक्रूटमेंट वो एडवर्टाइजमेंट आते हैं, एक जुलाई टाइम पे एडवर्टाइजमेंट आते हैं। तो जब एडवर्टाइजमेंट आता है तो वहां पर लिखा होता है, अलग अलग इंस्टीट्यूट का अलग अलग है, कहीं पर जैसे जाएंगे तो MSc विद आपसे वैलिड नेट स्कोर, गेट स्कोर या फिर JRF मांग लेंगे, या फिर कहीं कहीं पर केवल MSc मांग रहे होते हैं। तो
तो पहला काम है आपको वो एप्लीकेशन भर देनी है, एप्लीकेशन फॉर्म वहां पर फिल कर देना है, अपने जितनी भी डॉक्यूमेंट उन्होंने मांगे हैं वो आपको कर देने हैं। दूसरा काम आपको एक करना चाहिए जो मतलब मतलब कहिए कि ऐसा जरूरी नहीं है लेकिन होना चाहिए। हम क्या करते हैं कि उस इंस्टीट्यूट में, क्योंकि रिसर्च मैंने आपको बताया रिसर्च अलग अलग फील्ड में होती है, मान लीजिए आपने अपना इंटरेस्ट एमएससी के लास्ट में आपका इंटरेस्ट डेवलप हो जाता है कि आप किस फील्ड में करना चाह रहे हैं, तो आप करिए कि उस इंस्टीट्यूट के जितने भी आपके प्रोफेसर हैं या फिर जो भी वहां पर पीएचडी कराएंगे साइंटिस्ट हैं उनको आप सर्च करिए और देखिए कि आपका जो इंटरेस्ट फील्ड है उससे कौन मैच कर रहे हैं। जब वो आपको मैच करते हैं तो आप उनके विषय में जरूर पढ़ के जाइए, क्योंकि वहां पर जब इंटरव्यू हो रहा होता है तो वो आपसे पहले सवाल यही पूछते हैं कि आपका किस इंटरेस्ट में, आप किस फील्ड में काम करना चाहते हैं। अगर आपको वहां से पहले से ही नॉलेज होती है कि इस फील्ड में आपको काम करना है तो आप अच्छे से डिफेंड कर पाते हैं और उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड या फील्ड से रिलेटेड जो प्रोफेसर या साइंटिस्ट होते हैं वो आप में इंटरेस्ट दिखाते हैं, और अगर आप उसको अच्छे से डिफाइन करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है वो मतलब उनका इंटरेस्ट आप में डेवलप होगा। तो ये मतलब एक मुझे लगता है कि तरीका होना चाहिए। जी एनी अदर क्वेश्चन? थैंक यू। गुड मॉर्निंग सर, गुड आफ्टरनून सर। जी जी प्लीज। So this is Arshad Singh of MSc second semester of BBU University from Lucknow. Okay. Sir, मुझे ये क्वेश्चन है सर, जो बार एग्जाम होते हैं सर, इसका थोड़ा मुझे बता दीजिए जैसे बार एग्जाम कैसे। हाँ तो बार में क्या होता है, देखिए बार में दो बेसिकली मेन एग्जाम होते हैं, एक तो JRF के लिए भी होता है कि बार में JRF की पोस्ट निकलती है, एक साइंटिस्ट के लिए डायरेक्ट एग्जाम होता है। तो वहां पर जनरली वो गेट का वैलिड स्कोर डिमांड करते हैं आपसे, गेट में आपकी हाई रैंक होनी चाहिए। तो गेट में बेसिकली रैंक और परसेंटाइल दो चीजें होती हैं, तो आपकी अच्छी परसेंटाइल होनी चाहिए, वो अच्छी मींस ये 90+ परसेंटाइल जब आपकी होती है तो वो आप मतलब एलिजिबिलिटी है वो उसकी, एमएससी प्लस गेट का आपका इतना वैलिड स्कोर हो तो आप अप्लाई करते हैं और वहां पर फिर एक इंटरव्यू होता है, आपको वो इंटरव्यू डिफेंड करना होता है और फिर आपका सिलेक्शन हो जाता है। और जो साइंटिस्ट जी एमएससी के परसेंटेज होते हैं वो भी डिपेंड करते हैं, मतलब वो लोग वो भी देखते हैं कि एमएससी में कितना परसेंटेज, इतना मैटर नहीं करती है कहीं पर भी, 55 आपको बस चाहिए होती है। और देखिए फिल्टर्स लगते रहते हैं, अगर मान लिया दो उनको सुटेबल कैंडिडेट मिलेंगे तो उनको कहीं ना कहीं एक फिल्टर लगाना है तो बात अलग है, लेकिन मैं तो ये कहूंगा कि आप एमएससी कर रहे हैं तो अच्छा स्कोर करिए। मैंने अभी आपको बताया कि जो भी आप काम कर रहे हैं उसको फुल डेडिकेशन के साथ करिए, अच्छा स्कोर आएगा, आगे अच्छे सक्सेस होगी, सब कुछ मिलेगा। लेकिन ये भी बात मान के चलिए कि आपका एट प्रेजेंट क्या हो वो ज्यादा मायने करता है पास्ट के मुकाबले, जितना मतलब मैंने अपने करियर में ऑब्जर्व किया है। सर माय नेम इज सूरज शुक्ला, आई एम परसुइंग सर एमएससी फिजिक्स फ्रॉम बीबीयू लखनऊ। बीबीयू वालों को मैं बताना चाहता हूं, उनके लिए तो मैं यहां पर रहता ही हूं, मुझसे कभी भी पूछ सकते हैं, है ना, बीबीयू के लिए तो मैं यहां पर रहता ही हूं। यस सर, सर ये जानना था थोड़ा सा सर कि सर अगर डीआरडीओ में जाना हो तो सर कैसे मतलब क्या तरीके हो सकते हैं? उसका भी सिंपल तरीका यही है, आप डीआरडीओ की वेबसाइट पर जाएंगे, वहां पर jobs@career@ करके ऑप्शन मिल जाएगा, वहां पर रिक्रूटमेंट के लिए एप्लीकेशन निकलती है, वो अप्लाई करिए आप, बस सिंपल यही है। वहां पर एमएससी ज्यादातर डिमांड करते हैं वो लोग। सर एमएससी ही क्वालिफाई करना होगा सर, इसके अलावा और कोई एग्जाम देना पड़ेगा? मैंने आपको एक बात बताई कि आप एमएससी करते हैं तो तीन एग्जाम आपको जरूर देने चाहिए, एक जेस्ट का, एक गेट का और एक नेट का, तीनों एग्जाम का वैलिड स्कोर आपको हर जगह काम करेगा। ओके सर, थैंक यू सर। मुझे लगता है कि अब समय की ये डिमांड है कि इसको ये जो हमारा इंटरेक्शन है, क्वेश्चन आंसर सेशन है, जो काफी इंटरेक्टिव रहा, बड़ा इंटरेस्टिंग रहा, और ये दिखाता है कि डॉक्टर साहब ने जो है हमारे डॉक्टर राजपूत ने बहुत अच्छे से हमारे बच्चों के सम्मुख, हमारे पार्टिसिपेंट के सम्मुख अपनी बात रखी है और उनके अंदर कम से कम एक क्यूरियोसिटी जागृत की है, और मुझे लगता है एक बार अंदर से उत्सुकता जागृत हो जाती है तो आप इंटरनेट में बहुत सारे समाधान आपको मिल जाते हैं। पर एक, वही था एक बार जो है कम से कम आप समझे तो सही कि जो मैं सोच रहा हूँ उसके अलावा भी कोई अन्य क्षेत्र है, अन्य फील्ड है जिसमें मैं जा सकता हूँ, और शायद इस ये आज का हमारा ये वेबिनार था, ये ऑनलाइन प्रोग्राम था, इसका मकसद भी यही था, और हम आप लोगों की जो क्वेरी है उसके आधार पे लग रहा है कि हम काफी कुछ तक सफल हुए हैं अपने जो हमारा जो है मोटिव था, जो हमारा सोचना था, तो इसके लिए जो है मैं
डॉक्टर साहब का तो धन्यवाद करता हूँ, सभी पार्टिसिपेंट का भी धन्यवाद करता हूँ. एंड बिफोर टेकिंग द वोट ऑफ थैंक्स, मैं चाहूंगा कि हमारे निदेशक महोदया प्रोफेसर डॉक्टर अनिता राव जी, यदि कुछ कंक्लूडिंग रिमार्क के रूप में कुछ आपका कुछ कहना हो तो प्लीज. डायरेक्टर मैम प्लीज. थैंक यू राजपूत जी, आपने इतना इलैबोरेटिव और इतना इंफॉर्मेटिव नॉलेज शेयर किया है हमारे बच्चों के साथ. एंड आई एम वेरी श्योर कि इन सब चीज़ों को वो ज़रूर से इनका लाभ उठाएंगे. और आपने उनको एक डायरेक्शन जो दी है, it will certainly open up the new avenues for their career. And I am so happy and delighted that for this successful organization of this webinar. And मैं आप सबको पुनः बधाई भी देती हूँ और अपने बच्चों को से ये अपेक्षा भी करती हूँ कि जितना आज करियर को लेकर और नई साइंटिफिक चीज़ों को लेकर डॉक्टर राजपूत ने आपको नॉलेज शेयर किया है, इससे बढ़िया एक कंसाइज्ड फॉर्म में शेयरिंग नहीं हो सकती थी. और उस शेयरिंग से आप ज़रूर उसका फ़ायदा उठाएंगे. और पर्टिकुलर फील्ड में इंक्यूजिटिवनेस आपकी जहाँ पे है, जहाँ आप जाना चाहते हैं करियर को लेकर, जैसा सोचते हैं, अब उस पर्टिकुलर स्पेसिफाइड एरिया में ही आप अपनी फर्दर क्वेरीज को कैसे उसमें जाना है, कैसे उसमें सक्सीड करना है, निश्चित रूप से उस पाथ की ओर आप अग्रसर होंगे. इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ मैं पुनः आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ. और आशा करती हूँ कि राजपूत जी हमें समय समय पर अपना इसी तरह का अमूल्य समय देते रहेंगे और हमारे बच्चों को इस तरह की करियर ओरिएंटेड नॉलेज से उनको स्ट्रेंथन करेंगे. थैंक यू मैम. धन्यवाद मैडम आपके विचारों के लिए. और यहाँ पे फीडबैक पुनः हम आप यहाँ पे भेज रहे हैं, तो आप उसको जो है जरूर फिल कीजिएगा. और साथ में मैं ये बताना चाहूंगा कि यू सर की बहुत सारी एक्टिविटी, ये तो उसका वन ऑफ द पार्ट ऑफ दैट एक्टिविटीज, तो उसमें से जो है बहुत सारी चीजें चलती हैं. तो आप यू सर की वेबसाइट प्लीज, और एक नॉलेज बैंक जो हमारे जिप्तेश जी ने बताया कि नॉलेज बैंक पोर्टल जो हमारा यू सर का है, उसके अलावा भी बहुत सारे कार्यक्रम है आप लोगों के लिए. जैसे जो है उत्तराखंड मेंटरशिप कार्यक्रम है कि आप किस प्रकार से नई लैबोरेटरी में हमारे साइंटिस्ट से इंटरेक्ट कर सकते हैं, तो हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम है उसमें एज ए मेंटी, और यदि आप सक्सेसफुल हो गए हैं तो एज ए मेंटर अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं, ये विकल्प भी आपके साथ है. और यूसर का जो यूट्यूब चैनल है जिसमें बहुत सारे हम एफर्ट कर रहे हैं कि बहुत अच्छे अच्छे लेक्चर उसमें डालें, तो आप उनको भी एक बार अवलोकन जरूर कीजिएगा, एक बार उसको जो है एक बार इंटरनेट पे जाके उसको जरूर देखिएगा. और यूसर की वेबसाइट से लगातार टच में रहिएगा कि कब नए प्रोग्राम आते हैं, हम उसमें डालते रहते हैं. तो आपका मैं पुनः यूसर में स्वागत करना चाहूंगा कि आप इस प्रकार से जुड़े रहिएगा, बार बार नए नए कार्यक्रम और फीस से भी रिलेटेड, और हम कई कार्यक्रम लाएंगे, वाटर से संबंधित हमारी सीरीज चलती है, बहुत सारे कार्यक्रम चलते हैं. तो अब मुझे लगता है कि हम अंतिम सोपान की ओर हैं. नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट माय कलीग डॉक्टर मंजू सुंदरियाल साइंटिस्ट यूसर फॉर द वोट ऑफ थैंक्स. नाउ प्लेटफॉर्म इज योर मैम डॉक्टर सुंदरियाल. थैंक यू डॉक्टर नौटियाल. सबसे पहले तो मैं आज हमारे जो कोऑर्डिनेटर थे आज के प्रोग्राम के, डॉक्टर नौटियाल, आपको बधाई देना चाहूँगी. बहुत ही बढ़िया आज का वेबिनार, बहुत ही बढ़िया लेक्चर जो था डॉक्टर जीवितेश राजपूत जी के द्वारा. और मुझे लगता है हमारे जितने भी आज पार्टिसिपेंट्स थे, पार्टिसिपेंट्स की स्ट्रेंथ भी काफ़ी अच्छी थी और उनको बहुत ही लाभ पहुँचा होगा. और क्योंकि हम अब वेबिनार के अंतिम चरण में हैं, तो एज ए ऑर्गेनाइजर हमारी एक जिम्मेवारी बनती है कि हम सभी लोगों का धन्यवाद दें जिन्होंने आज इस वेबिनार को सफल बनाने में अपना डायरेक्ट इनडायरेक्ट अपना योगदान दिया है. तो सबसे पहले तो मैं हमारी निदेशक प्रोफेसर अनिता रावत मैडम को धन्यवाद देना चाहूँगी कि मैम आपका हमेशा गाइडेंस हमारे साथ हमेशा बनी रहती है, आपका सपोर्ट हमेशा बना रहता है. हम जो भी प्रोग्राम करते हैं विदाउट आपके सपोर्ट के कुछ भी पॉसिबल नहीं है. तो मैम का, निदेशक मैडम का धन्यवाद.
उसके साथ ही हमारे जो आज के मुख्य वक्ता थे डॉक्टर जीवितेश राजपूत जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपकी बहुत ही वंडरफुल टॉक थी, बहुत ही इंटरेक्टिव, और स्टूडेंट्स ने भी, मुझे लगता है 70% स्टूडेंट्स ने आपके साथ इंटरेक्ट किया और उनकी जिज्ञासाओं का भी काफ़ी समाधान हुआ, और उनका आपके इस लेक्चर से उनको निश्चित ही आगे अपने भविष्य करियर डेवलपमेंट में निश्चित ही उनको हेल्पफुल होगा, साबित होगा आपका ये लेक्चर। और मैं हमारे जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं आपसे मैं यही अनुरोध करूंगी कि हम लोग टाइम टू टाइम इसी तरह के करियर डेवलपमेंट से अन्य सब्जेक्ट्स में भी हम लोग ये भविष्य में भी हम लोग करते रहेंगे और कर रहे हैं इस तरह के वेबिनार्स और लेक्चर्स को। तो आप लोग हमारी जो यूसर्क की वेबसाइट है u.sirk.org उसको आप समय समय पे आप लोग देखते रहिएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा आप यूसर्क के प्रोग्राम आप ही लोगों के लिए बने हुए हैं, हमारे शिक्षा से संबंधित ही है और आपके करियर डेवलपमेंट में बहुत हेल्प करेंगे। तो आप लोग जरूर हमारी ऑर्गेनाइजेशन का, हमारी एक्सपर्टीज का ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठाइएगा। और अंत में मैं हमारी आईसीटी टीम जो है, राजदीप है, उमेश है, आप दोनों का भी मैं धन्यवाद करती हूँ, क्योंकि बिना आपके सपोर्ट के ये वेबिनार कंडक्ट करना पॉसिबल नहीं है। आप दोनों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और अंत में पुनः सभी पार्टिसिपेंट्स जिन्होंने आज हमारे वेबिनार को अटेंड किया, आप सभी लोगों का धन्यवाद। मैं एक अंत में, जैसा मैम ने सबका धन्यवाद किया, आई वुड ऑल्सो रिक्वेस्ट डॉक्टर राजपूत एंड आई वुड रादर इनवाइट हिम टू बी एज वन ऑफ द मेंटर्स इन आवर मेंटरशिप प्रोग्राम। That will be really, you know, useful, and it would be a blessings for the students to whom you could be a mentor at USERC level. Thank you very much. मैं आपको बताना चाहूंगा कि USERC का एक उत्तराखंड मेंटरशिप करके यदि आप देखेंगे तो यूकेपी जो है उत्तराखंड मेंटरशिप आप टाइप करेंगे तो आपको मिल जाएगा। एज ए मेंटी हमारे स्टूडेंट अपने आप को रजिस्टर करते हैं, एज ए मेंटर हमारे एक्सपर्ट करते हैं, क्योंकि आपका इतना अच्छा एक्सपोजर है, आप बहुत सारे बच्चों को गाइड कर सकते हैं। तो प्लीज डू रजिस्टर एज ए मेंटर इन आवर वेबसाइट एंड ऐप, जरा अच्छा लगेगा कि आप जो है हमारे बच्चों को गाइड करेंगे। तो एज ए मेंटर अपने आप को रजिस्टर कर दीजिए। थैंक यू मैम, थैंक यू सर, आपने मुझे इस लायक समझा। मैं बस प्रयास कर रहा हूँ जो मेरे पास है, मैं सबको बांट सकूँ, सबको हेल्प कर सकूँ, और आपका प्लेटफॉर्म मुझे मिल रहा है तो मेरे लिए सौभाग्य की बात है सर। थैंक यू सर। जी जी, हमारी भी यही अभिलाषा है, और ये पूरे स्टेट के लिए हमारा जो है प्लेटफॉर्म है कि हम आप जो है उसमें से अपने फील्ड के बच्चों को चुन सकते हैं, चाहे वो फिजिक्स का चुने, आप इट इज अप टू यू कि आप किस टाइप के बच्चों को गाइड करना चाहते हैं, कुछ कौन किस फील्ड में जाना चाहता है, उस बेस पे आपको जो है 1, 2, 3, 4, 10 जितना भी जितना भी आप चाहें उतने को आप एज ए मेंटर आप जो है उसमें गाइड कर सकते हैं। तो आपका पुनः USERC परिवार में एज ए मेंटर भी आपका जो है स्वागत है, और एज ए एक्सपर्ट तो आप आज हैं ही, और बहुत सारी यहाँ पे बातें हुई, तो मैं सभी का पुनः अपने USERC परिवार की ओर से धन्यवाद करना चाहता हूँ। एंड होप यू ऑल हैड ए ग्रेट एक्सपीरियंस ऑफ लिसनिंग फ्रॉम सच रिनाउंड यंग स्पीकर, एंड वी विश द सेम मोर एंड मोर। थैंक यू ऑल वंस अगेन। मैं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा, और बार बार आप ही आप लोगों के इसी उत्साह को हम देखने के लिए और इस उत्साह की अपेक्षा के साथ नए नए कार्यक्रम आपके सम्मुख लाएंगे, आप लोगों के लिए लाएंगे। तो पुनः डॉक्टर जीवितेश राजपूत जी का और हमारे समस्त पार्टिसिपेंट का यहाँ पे मैं धन्यवाद भी करता हूँ, और आगे के लिए भी पुनः